ਨਹੀਂ ਸਾਹਿਬ। ਹਾਂਜੀ ਉਹ ਮੈਂ ਦੱਸ ਰਿਹਾ ਸੀ ਤੁਹਾਨੂੰ ਕਿ ਗਾਣਾ ਗਾਇਆ ਪੰਜਾਬ 'ਚ ਜਾ ਕੇ ਸਾਡੇ ਬੰਦੇ ਨੇ, ਕਹਿੰਦੇ ਉਹ ਚਲੋ ਦਿਲਦਾਰ ਚਲੋ ਚੰਦ ਕੇ ਪਾਰ ਚਲੋ, ਉਹ ਕਹਿੰਦਾ ਖੜ ਜਾ ਖੜ ਜਾ ਖੜ ਜਾ, ਕਹਿੰਦੇ ਚੰਦ ਦੇ ਬਾਹਰ ਤਾਂ ਕੁਛ ਵੀ ਨਹੀਂ ਹੈਗਾ, ਹਨੇਰਾ ਹੈਗਾ, ਕਹਿੰਦੇ ਚਲੋ ਫਿਰ ਵਾਪਸ ਪੰਜਾਬ ਆ ਜਾਓ। ਕੀ ਬਾਤ ਹੈ। ਨਮਸਕਾਰ ਨਮਸਕਾਰ, ਦਿਸ ਇਜ਼ ਏ ਵਾਰਮ ਯੂ ਨੋ ਵਾਰਮ ਵੈਲਕਮ ਟੂ ਪੰਡਿਤ ਰਾਜਨ ਐਂਡ ਸਾਜਨ ਮਿਸ਼ਰਾ ਟੂ ਦ 65th ਮੇਲਾ ਆਫ ਦ ਯਾਰ ਅਨਾਦ ਵਰਚੁਅਲ ਬੈਠਕ ਸੀਰੀਜ਼। ਮੈਂ ਕਿਹਾ ਜੀ ਆਇਆਂ ਨੂੰ ਨਮਸਕਾਰ ਭਾਈ ਜੀ, ਨਮਸਕਾਰ। ਔਰ ਦੇਖੀਏ ਦੋਸਤੋ, ਸਭ ਕੋ ਮੈਂ ਬਤਾ ਦੂੰ ਕਿ ਮੇਰੀ ਅਭੀ ਅਭੀ ਏਜ ਸ਼ੇਵਿੰਗ ਹੋ ਕੇ ਹਟੀ ਹੈ। ਦੋਨੋਂ ਨੇ ਮੁਝੇ ਜ਼ਲੀਲ ਕੀਆ ਹੈ ਕਿ ਇਨਕੋ ਭਰਮ ਹੈ ਕਿ ਮੈਂ ਇਨਸੇ ਛੋਟਾ ਹੂੰ। ਅਬ ਆਪ ਵੋਟਿੰਗ ਕਰ ਰਹਾ ਹੂੰ ਮੈਂ ਆਪਸੇ, ਅਬ ਦੇਖੀਏ ਹਮ ਤੀਨੋਂ ਕੀ ਸ਼ਕਲਾਂ ਆਪਕੋ ਦਿਖ ਰਹੀ ਹੈ ਕਿ ਕੌਣ ਬੁਰਾ ਲਗਤਾ ਹੈ। ਯੇ ਪਹਿਲਾ ਵੋਟਿੰਗ ਅੱਜ ਵੋਟਿੰਗ ਕਰਾ ਲੇ ਅੱਜ, ਤਾਂ ਕਿ ਆਈਂਦਾ ਆਪ ਮੁਝੇ ਨਹੀਂ ਕਹਿ ਪਾਏਂਗੇ ਕਿ ਆਪ ਏ ਛੋਟੇ ਹੋ ਹੈਂ। ਅਬ ਆਪ ਦੇਖੀਏ ਕਿ ਦੂਰ ਸੇ 500 ਮੀਟਰ ਸੇ ਦੂਰ ਦੇਖੇ, ਯੇ ਦੇਖੇ ਯਾਨੀ ਯੇ ਦੇਖੇ ਤੋ ਯੇ ਦੋ ਛੋਟੇ ਹੈ, ਇਨਕੇ ਤੋ ਦਾੜੀ ਨਹੀਂ ਆਈ ਅਭੀ, ਥੋੜ੍ਹੀ ਥੋੜ੍ਹੀ ਮੂਛੇ ਆਈ ਹੈ, ਉਹ ਠੀਕ ਹੈ, ਮਾਨਾ ਸਫੇਦ ਹੈ ਥੋੜ੍ਹੀ ਥੋੜ੍ਹੀ, ਪਰ ਲੰਬਾਈ ਵੀ ਤੋ ਹੋਤੀ ਹੈ ਨਾ ਬਾਲੋਂ ਕੀ, ਕੋਈ ਚੀਜ਼ ਕੀ ਕੋਈ ਗਿਣਤੀ ਹੋਤੀ ਹੈ। ਦੇਖੋ ਜਨਾਬ, ਆਪ ਤੋ ਆਪਕੀ ਦਾੜੀ ਵੀ ਲੰਬੀ ਹੈ ਔਰ ਆਪਕਾ ਗਿਆਨ ਵੀ ਲੰਬਾ ਹੈ। ਅਰੇ ਅਬ ਦੇਖੀਏ, ਅਬ ਆਪ ਛੇੜਨੇ ਲਗੇ ਹਮੇ। ਨਹੀਂ ਛੇੜ ਨਹੀਂ ਰਹੇ, ਜੋ ਸੱਚਾਈ ਹੈ ਵੋ ਕਹਿ ਰਹੇ ਹੈ। ਨਹੀਂ ਇਹ ਤੋ ਆਪਕਾ ਪਿਆਰ ਹੈ ਔਰ ਸਨੇਹ ਹੈ ਆਪਕਾ, ਔਰ ਕੁਛ ਨਹੀਂ ਹੈ। ਤੋ ਗਿਆਨ ਤੋ ਹਜ਼ੂਰ, ਕਾਸ਼ ਕੇ ਗਿਆਨ। ਦੇਖੀਏ ਮਜ਼ਾਕ ਵੀ ਚਲਤਾ ਰਹੇਗਾ, ਹੱਸਣਾ ਖੇਡਣਾ ਵੀ ਚਲਤਾ ਰਹੇਗਾ, ਪਰ ਜੋ ਆਪਣੇ ਗਿਆਨ ਕੀ ਬਾਤ ਕਹੀ, ਹਮ ਦੋ ਪ੍ਰਾਂਤ ਹੈ ਜੋ ਕਹੇ ਬਨਾਰਸ ਔਰ ਅੰਮ੍ਰਿਤਸਰ, ਜੋ ਜਿਸਕਾ ਇਲਮ ਸੇ ਬਹੁਤ ਬੜਾ ਤਾਲੁਕ ਹੈ। ਯੇ ਬਾਤ ਹੈ ਕਿ 47 ਨੇ ਬਨਾਰਸ ਕੋ ਉਤਨਾ ਤਹਿਸ ਨਹਿਸ ਨਹੀਂ ਕੀਆ ਜਿਤਨਾ ਅੰਮ੍ਰਿਤਸਰ ਔਰ ਪੰਜਾਬ ਕੇ ਇਲਾਕੋਂ ਕੋ ਕਰ ਦਿਆ। ਸੋ ਜੋ ਪੁਰਾਣੇ ਪਰਿਵਾਰ ਹੈ ਉਨਮੇ ਸੇ ਚੰਦ ਬਚੇ ਹੈ, ਜਿਨਮੇ ਸੇ ਮੇਰੇ ਖੂਨ ਕੀ ਲੜੀ ਕਾ ਇੱਕ ਸੁਭਾਗ ਹੈ ਕਿ ਅਭੀ ਤੱਕ ਜ਼ਿੰਦਾ ਹੈ, ਉਹ ਕਿ ਜ਼ਿੰਦਾ ਹੈ ਉਹ ਆਪਣੇ ਆਪ ਮੇ ਚਮਤਕਾਰ ਹੈ, ਕਿਉਂਕਿ ਅਦਰਵਾਈਜ਼ ਪੰਜਾਬ ਕੀ ਤਵਾਰੀਖ ਜਹਾਂ ਵੇਦ ਲਿਖੇ ਗਏ ਉਹ ਖਤਮ ਹੋ ਗਏ। ਮਦਨ ਮੋਹਨ ਮਾਲਵੀਆ ਜੀ ਸੰਸਕ੍ਰਿਤ ਪੜ੍ਹੇ, ਲਾਹੌਰ ਮੇ ਪੜ੍ਹੇ, ਔਰ ਸੰਤ ਬਾਬਾ ਅਤਰ ਸਿੰਘ ਨੇ ਆ ਕਰ ਵਹਾਂ ਕਾ ਨੀਂਹ ਪੱਥਰ ਰੱਖਾ, ਮਹਾਰਾਜਾ ਭੁਪਿੰਦਰ ਸਿੰਘ ਜੀ ਕਾ ਕਿਤਨਾ ਔਰ ਮਹਾਰਾਜਾ ਬਨਾਰਸ ਕਾ ਕਿਤਨਾ, ਇੱਕ ਇਕੱਠੇ ਮਿਲਕਰ ਸੰਗਤੀ ਰੂਪ ਮੈਂ ਇਤਨੇ ਇਤਨੇ ਬੜੇ ਅਵਿਸ਼ਕਾਰ ਕੀਏ ਥੇ। ਔਰ ਜਬ ਮੈਂ ਬਨਾਰਸ ਜਾਤਾ ਹੂੰ ਤੋ ਮੈਂ ਕਈ ਵਾਰ ਆਂਖੇ ਨਮ ਹੋਤੀ ਹੈ ਕਿ ਕਾਸ਼ ਕੇ ਯੇ ਤੋ ਜ਼ਿੰਦਾ ਹੈ ਕਿ ਅੰਮ੍ਰਿਤਸਰ, ਮਾਨਾ ਕਿ ਜਬ ਮੈਂ ਅੰਮ੍ਰਿਤਸਰ ਸਰੋਵਰ ਮੈਂ ਜਾਤਾ ਹੂੰ ਤੋ ਵੋ ਜੋ ਸ਼ਬਦ ਰੀਤੇ, ਵੋ ਜੋ ਪੁਰਾਣੇ ਇੱਕ ਪਦੇ, ਦੋ ਪਦੇ, ਤਿ ਪਦੇ, ਚੌ ਪਦੇ, ਪੰਚ ਪਦੇ, ਅਸ਼ਟ ਪਦੇ, ਸੋਲਹੇ, ਇੱਕ ਤੁਕੇ, ਦੋ ਤੁਕੇ, ਤਿ ਤੁਕੇ, ਔਰ ਇਨਕੇ ਮਿਸ਼ਰਨ ਛੰਤ ਆਦਿ ਜੋ ਹੈ, ਆਜ ਵਹਾਂ ਸੰਨਾਟਾ ਹੈ। ਅੱਜ ਫਿਲਮੀ ਧੁਨੋ ਪਰ ਯਾ ਕਿਸੀ ਕੀ ਗਜ਼ਲ ਕੀ ਧੁਨੋ ਕੋ ਚੁਰਾ ਕਰ ਉਸਕੇ ਉੱਪਰ ਗੁਰਬਾਣੀ ਲਗਾ ਕਰ ਗਾਈ ਜਾਤੀ ਹੈ, ਯਾ ਇੱਕ ਸ਼ਾਸਤਰੀ ਸੰਗੀਤ ਕਾ ਇੱਕ ਤਸੱਵਰ ਬਣ ਗਿਆ ਕਿ ਛੋਟਾ ਖਿਆਲ ਕਹੀਂ ਸੇ ਚੁਰਾ ਲੋ, ਔਰ ਇੱਕ ਬੀ ਏ ਜ਼ਿਆਦਾ ਸੇ ਜ਼ਿਆਦਾ ਐੱਮ ਏ ਫਸਟ ਈਅਰ ਕੇ ਲੈਵਲ ਕੀ ਕੋਈ ਤਾਨੇ ਲਗਾ ਲਓ ਦੋ ਚਾਰ, ਔਰ ਬੜੇ ਚੌੜੇ ਹੋ ਕੇ ਚਲਤੇ ਹੈ ਕਿ ਜੈਸੇ ਬਹੁਤ ਬੜੇ ਖਾਨ ਸਾਹਿਬ ਜਾਂ ਪੰਡਿਤ ਜੀ ਜਾਂ ਭਾਈ ਜੀ ਹੋ ਗਏ। ਤੋ ਇਹ ਇੱਕ ਟ੍ਰੈਜਡੀ ਤੋ ਹੈ, ਲੇਕਿਨ ਪੰਜਾਬ ਉਹ ਮਿੱਟੀ ਹੈ ਜਹਾਂ ਵੇਦ ਲਿਖੇ ਗਏ, ਬਾਕੀ ਹਿੰਦੁਸਤਾਨ ਮੇਂ ਪੜ੍ਹਾਏ ਗਏ ਹੈ, ਯੇ ਸੱਚ ਹੈ। ਨਾਟਯ ਸ਼ਾਸਤਰ ਜੈਸੇ ਪ੍ਰੋਫੈਸਰ ਕਮਲੇਸ਼ ਦੱਤ ਤ੍ਰਿਪਾਠੀ ਜੀ ਨੇ ਵੀ ਕਿਹਾ ਥਾ, ਬ੍ਰਹਤ ਦੇਸ਼ੀ ਜਬ ਕੀਆ ਥਾ, ਸ਼ਰਵਰੀ ਮੁਖਰਜੀ ਤਬ ਥੀ, ਤੋ ਉਸਮੇ ਕਿਹਾ ਕਿ ਨਾਟਯ ਸ਼ਾਸਤਰ ਚਾਹੇ ਸਾਊਥ ਵਾਲੇ ਕਹਿਤੇ ਹੈ ਕਿ ਵਹਾਂ ਘਸੀ ਉਨਕੇ ਅਕਸ਼ਰ ਤੇ ਵਹਾਂ ਘਸੀਟਤੇ ਹੈ, ਲੇਕਿਨ ਲਿਖਾ ਪੰਜਾਬ ਮੇਂ ਗਿਆ। ਮਤਲਬ ਇਤਨੇ ਬੜੇ ਵਿਦਵਾਨੋਂ ਕਾ ਜੋ ਇੱਕ ਕਹਿਣਾ ਹੈ, ਰਿਗਵੇਦ ਜੋ ਸਤ ਉਸਕੇ ਅੰਦਰ ਵਿਭਾਸ਼ਾ ਯਾਨੀ ਕਿ ਵਿਭਾਸ ਰਾਗ ਜਿਸਕੇ ਉੱਪਰ ਵਿਭਾਸ ਵੀ ਹੈ, ਉਹ ਬਿਆਸ ਔਰ ਸਤਲੁਜ ਕਾ ਸਿਰਫ ਦੋ ਨਦੀਓਂ ਕਾ ਨਾਮ ਹੈ। ਤੋ ਹਮ ਹਮਾਰਾ ਔਰ ਆਪਕਾ ਇਹ ਜੋ ਵਾਰਤਾ ਹਮ ਵਾਰਤਕ ਹੋਣਾ ਆਪਣੇ ਆਪ ਮੇਂ ਦੋ ਬੜੀ ਤਵਾਰੀਖੋਂ ਕਾ ਇੱਕ ਤਰ੍ਹਾਂ ਸੇ ਮਿਲਨ ਹੈ, ਜਿਸਮੇ ਹਮ ਚਿੰਤਨ ਕਰਤੇ ਹੈ, ਫਿਕਰ ਕਰਤੇ ਹੈ। ਜੀ ये ऊपर वाला चाहता था कि इस तरीके का मिलन हम लोग ऑन स्क्रीन हो, और काशी इतना पौराणिक शहर है, हमारे ख्याल से आज दुनिया में एकमात्र ऐसा शहर है जो कभी रुइंड नहीं हुआ, कभी ध्वस्त नहीं हुआ, और काशी से सभी धर्मों के जो बड़े बड़े विद्वान हुए वो लोग आके वहां पे जुड़े,
संस्कृत का अध्ययन हुआ, साहित्य का अध्ययन हुआ, और आपको सुन के ताज्जुब होगा कि हमारे परिवार में खास करके हम लोग भी गुरुमुखी हैं। हम लोग भी गुरु नानक देव जी के गद्दी से गुरुमुख होते हैं। अच्छा। तो ये भी पंजाब और काशी का हमारे घर से कुछ संबंध है, जिसकी वजह से हम आज आपके साथ हैं। ये तो कमाल है। मुझे फिर तो ये आपको भी पता नहीं, आपको मालूम है कि नहीं, मेरे बुजुर्ग भाई साधारण गुरु नानक जी के शिष्य थे, और धर्मशाल की उसारी में और गुरु नानक देव जी के बाद जो वहाँ विद्या की प्रणाली थी उसके मुखी थे, और इसीलिए हमारे पास दसों गुरु साहब, जितने भी गुरु साहबों ने गाया वो सीधा उनसे याद किया हुआ सबक इसीलिए हमारे पास है। ये तो कमाल हो गई आज। ये तो क्या बात क्या बात है ये तो मजा आ गया। क्या मतलब, मजा तो बहुत छोटी चीज है, मतलब रूह खिल पड़ी ये बात जानकर, आंखें भी नम हुई हुजूर के बाबा नानक कैसी हस्ती हुई है, जिसको हिंदुओं ने कहा कि तुम हमारे गुरु हो, मुसलमानों ने कहा कि तुम हमारे पीर हो, ठीक बात, और उन्होंने सबको सबक दिया, जिसने मांगा उसको रास्ता दिखा दिया। सबक कहना भी गलत होगा, अगर कोई मार्गदर्शन, हमारा अक्षर बहुत अच्छा है कि किसी ने पूछा कि आगे यहाँ मैं हूँ, आगे कैसे जा रहा है, उन्होंने कहा कि यूँ जा सकते हो, कि कहीं कोई कली कहे कि मैं खिलना चाहती हूँ, तो उन्होंने कहा क्यों नहीं, खिल सकती हो, यूँ खिल सकती हो। तो ये तो नानक पंथी होना एक बहुत बड़ा सौभाग था, और गुरु साहब ने जो संस्कार हैं, कई बार देखते हैं ना, हम भी तो सुनते हैं, मुझे अब ताज्जुब नहीं है, क्योंकि जो संस्कार दिखने में आए आपको, जब से आपको याद दिलाऊं, जब हम छोटे बच्चे थे तब माशाल्लाह आप भी थोड़े छोटे थे, रामगढ़िया गर्ल्स कॉलेज, दोस्तों मैं हमारी मुलाकात मुकालात से शुरू हुई थी रामगढ़िया गर्ल्स कॉलेज, मेरी चाची प्रिंसिपल हरमीत कौर जी वहाँ थी, और मेरी सबसे छोटी चाची, तो मुझे मतलब बाकियों से ज़्यादा डांट लगा लेती हैं। तो वहाँ पे आपने गाया था राग गौंड बिलावल, आपको मैं याद दिला रहा हूँ, मैं कई दहाके पहले, लेके आई थिंक 91 की या 90 की बात होगी, स्पिक मेकर का शायद प्रोग्राम था। बिल्कुल तो है। नीचे जब उतरे तो मैंने कहा ये बिलावल गौंड है, तो गौंड बिलावल कैसे है, तो गौंड बिलावल है तो बिलावल गौंड कैसे होगा, तो आपने कहा कि सेम ही होगा, तो मैंने कहा कि नहीं, वो गौंड बिलावल है, ये बिलावल गौंड है, तो गुरबानी में भगत नामदेव बिलावल को, मैं आपस में हंस रहे थे कि अगर बिलावल होगा तो उत्तरांग पूर्वांग का होता है कि दो तरीके हैं, कि एक खरज से पंचम एक राग है तो पंचम से खरज दूसरा है, और अगर यहाँ आरोह में यानी कि उदात में एक है तो अनुदात में एक है, तो इस तरह मैं हमारी मुलाकात यहाँ से शुरू हुई थी, बिलावल गौंड से, छाया लग राग के चिंतन से, मिलन से। पर अपने आप में अगर हम बात करें कि काशी की तरफ आएं, कि बिल्कुल आपने कहा कि कभी ध्वस्त नहीं है, कभी हमला नहीं हुआ इसके ऊपर, और अमृतसर में हमारे अहमद शाह अब्दाली ने आके तो सब कुछ ही कर दिया था, जो मेरे बुजुर्गों ने, भाई साधारण ने उनको सेवा मिली थी, बौली साहब जो गोविंदवाल में हैं, उसकी उसारी भी, उसकी काठ की पौड़ी तो अपने हाथों से घड़ी थी गुरु अमरदास जी के लिए, जो कि उनके गुरु भाई, भाई लहना जो गुरु अंगद हुए, उनके शिष्य, उनकी हलीमी इतनी थी, उनको संत साधारण का उनको उन्होंने टाइटल भी दिया, पगड़ी बटाकर उन्होंने, इसलिए भाई के गुरु अमरदास जी के कहलाते हैं जी। तो मैं अर्ज कर रहा था कि जो संस्कार दिखे, मुझे याद आ गए जो मैं बात कर रहा था, वो थोड़ा अलग दिखे, नहीं तो आम तौर पे जैसे मेरे बुजुर्ग कहते थे कि महाराज ठाकुर सिंह के तीन किस्म के गवैये होते हैं, एक बाजारी गवैया होता है, एक दरबारी गवैया होता है, एक निरंकारी गवैया होता है, तो तीनों के संस्कार में अलग है, तो मुझे लगता था कि मुझे शक पड़ता था कि कुछ बात है। आज आपने बात बताई कि
जो वो एक रूहानी सिलसिला है, एक गुरमुख परंपरा की जो सिलसिला है, इसीलिए आपका चिंतन मुझे मालूम है, आपका बाबा जगजीत सिंह जी से बहुत स्नेह रहा, बहुत आपकी नज़दीकी रही बहुत ज़्यादा, और महाराज वीर सिंह मुझे, क्योंकि मेरे मेरे पास तो बहुत आना जाना रहा, मैं बड़ा खुशनसीब था, निज़ामुद्दीन जब भी गाड़ी से उतरते थे पहले 3-4-5 घंटे मेरे पास ही होते थे, और पहले उन्होंने कहा कि पखावज बजाओ, तो मैं पखावज बजानी, उन्होंने लहरा रखना, फिर कहना कि अच्छा पखावज मैं बजाऊंगा, अब तुम लहरा रखो, फिर कहेंगे अच्छा अब तुम ध्रुपद सुनाओ, उन्होंने फिर पखावज बजानी, कहेंगे अब मैं गाऊंगा, अब तुम पखावज बजाओगे। सो हम यूं 4-4, 5-5 घंटे, और उन्होंने बड़ी बहुत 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 ही स्नेह से आपको याद करते थे, बहुत ही प्यार से मुझे उनका उनका बहुत बड़ा आशीर्वाद हम लोगों को मिला दोनों का। और एक जिक्र मैं आपको बताना चाहता हूं जो मुझे ओशो के प्रवचन में मिला कि गुरु नानक देव जी किसी सराय में ठहरे हुए थे, तो ऊपर कोई पीर फकीर ठहरे हुए थे, तो उन्होंने अपने शिष्यों को कहा कि ये जरा जाके गुरु नानक देव जी को दे दो, तो एक कटोरे में पूरा लबालब भर के पानी दे दिया, दूध दूध था, हाँ दूध, तो दूध दे दिया कि अब ये कटोरे में कोई जगह नहीं है, और फिर गुरु नानक देव जी ने एक छोटा सा फूल जो है उस पे तैरा दिया और बोले कि जाके ऊपर दे आओ, तो ऊपर से जब फकीर दौड़ के आ गए उनके चरण में गिर गए कि अभी भी इसमें एक जगह है फूल तैराने का। यह संदेश, ये शिक्षा गुरुओं की है। अब जैसे हम लोग गुरबाणी के बड़े सारे पद गाते हैं, जगत में झूठी देखी प्रीत, साधो रचना राम बनाई, तो इन पदों के एक लाइन को भी अगर जीवन में उतार लिया जाए तो जीवन सफल हो जाए, ऐसे गुरुओं की वाणी है। आप माइक्रोफोन छोड़ सकते हैं, सुन रहा है, उसके बगैर भी सुन रहा है। हाँ जी, अच्छा ठीक है जी जी। और एक फर्क जो हम देखते हैं बाकी पदों में और गुरुवाणी में, यानी कि गुरु नानक ने कबीर जी की और बाबा शेख फरीद की, भगत रविदास की, भगत नामदेव, कितने मतलब 15 और बुजुर्ग हैं, कई उनसे पहले हुए, भगत जयदेव जो 1170 में जन्मे, उनकी वाणी को भी गुरुवाणी कहा, मतलब ये बहुत बड़ा, दुनिया में ऐसा कोई इतिहास में नहीं है कि अपने से पहले जन्मे उसकी शनाख्त करके, और खास क्या है इस अक्षर में कि वो वाणी जो याने को स्याणा बना दे, जो जो अंधेरे से में है वो चराग उसको रोशन कर दे, हर पदे की जो आपने बहुत महंगी बात कही है कि हर पदा जो है वाणी का, गुरुवाणी का, वो दिया जला सकती है। बिल्कुल, ये फर्क है बाकी कविता में, कच्ची वाणी में और इस सच्ची वाणी में, बहुत ही कैसे अच्छा। आप जो ये जो आपने जो बात कही झूठी देखी प्रीत, ये कैसे जरा गुनगुना दीजिए ना, कैसे गाते हैं अब सुखा सुखा तो नहीं ना, अब आप कहेंगे कि दबा दबा दारू दारू करके, ये भी बुजुर्गों ने कहा है, गुरु नानक ने ही कहा है कि दारू दारू करके तो क्या बंदा ठीक ना हो जावे है, हैं खाना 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 आके लड्डू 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 खा के ना मुंह ना मीठा हो जावे है। सो हुजूर जरा गुनगुना भी दीजिए। अरे साजबाज तो है नहीं, फिर भी आपकी आज्ञा है तो गुनगुना रहे हैं, परमात्मा की कृपा है। जगत में झूठी देखी प्रीत, जगत में झूठी देखी प्रीत, अपने ही सुख सो सब लागयो, अपने ही सुख सो सब लागयो, क्या दारा क्या मीत, जगत में झूठी देखी प्रीत। अब इकट्ठे ना गाइए क्योंकि साजन भाई आपकी आवाज नहीं सुन रही थी, अब आप कहें तान, आप गा सकते हैं, बारी बारी गाएं, बहुत दूर दूर है ना इसलिए एक साथ नहीं हो पाएगी। झूठी देखी प्रीत, अपने ही सुख सो सब लाग्यो,
क्या दारा क्या मेत जगत में झूठी देखी प्रीत। मेरो मेरो सबै कहत है हित स्यो बाधेउ चित्त अंतकाल संगीन है को नहीं को यह अचरज है रीत। क्या बात, हम गाते हैं इसे, मेरे देवगंधारी का रूप है, देवगंधारी आशा अंकी है, देवगंधारी बिलावल आशा अंकी। झूठी देखी प्रीत जगत में, झूठी देखी प्रीत जगत में, अपने ही सुख स्यों सब लागे, क्या दारा क्या मीत। वाह वाह वाह, झूठी देखी, और यही इसकी मतलब छंद के रूप है, यही धुन है, रिपीट होती है, मेरो मेरो सबै कहत है हित से बाधे उचित। इस तरह हम देवगंधारी आशा अंग में इसको गाते हैं। बहुत बढ़िया, क्या बात है। और पर धन गुरु तेग बहादुर, मतलब मगही में, मैथिली में 24 भाषाएं हैं, और उनके उपभाषाएं हैं मारवाड़ी में। गुरु साहब कितना, गुरु नानक की तो बात, मतलब सबसे ज़्यादा ट्रैवल उनको, अगर वैटिकन में ना गए कहते हैं तो सबसे दूसरे सबसे ज़्यादा ट्रैवल करने वाले हस्ती में से हैं। अगर वो इटली की, रोम की, उनकी सारी मिला लेते हैं तो वो सबसे ज्यादा ट्रैवल किए हुए, और उन्होंने जाकर देखा, चखा, क्योंकि गुरु साहब की एक बड़ा, मुझे लगता है गुरु नानक देव जी की बात कर रहे हैं हम, कि वो कहते हैं कि सुन वड्डा आख है सब कोई, कि सुन के परमात्मा बहुत बड़ा है, सब कोई कह देता है कि हाँ परमात्मा तो बड़ा वड्डा है जी, कि सुनी वड्डा आख है सब कोई, पर केवड़ वड्डा दीठा हुई, कितना बड़ा है, कहें देख के पता लगेगा, कहें कीमत पाई न कहे आ जाए, कहने वाले तेरे रहे समाई, जो कह सकते हैं कि कितना बड़ा है वो तो समाए बैठे हैं, और ना उसकी कीमत जानी जा सकती और ना कहा, मतलब वो जो उन्होंने जाकर देखा, और जहां पे रिचुअल देखा, बेमानी बेतुका और बेथवापन देखा, उन्होंने कहा, और बड़े प्यार से कहा, और किसी को बदलने के लिए नहीं कहा, उन्होंने सिर्फ कहा कि आप कहीं रस्ते से, अपने ही रस्ते से यूं दाएं बाएं हो गए, जरा अपनी पगडंडी पे आइए, आइए कहां जा रहे हैं। तो आपके बुजुर्गों के बारे में आपने जैसे जिक्र, क्या याद है पुराना जो गुरु नानक देव जी के सिलसिले से जुड़े रहे, या उनसे उनसे जो संपर्क में थे, कुछ यादें हैं परिवार में? हमारे पिताजी एक जिक्र सुनाते थे हम लोगों को, कि गुरु साहब कभी काबा में गए थे जी, और वहां सोए हुए थे, तो वहां के कोई मुल्ला जी आके बोले कि अरे इधर काबा की तरफ पैर करके क्यों सो रहे हो? तो उन्होंने कहा कि मैं तो बहुत बुढ़ा आदमी हूँ, आप ही मेरा पैर हटा दो। तो वो हटा दिया पैर, जब तो काबा का मुंह भी उधर ही मुड़ गया, वो चारों दिशा में उनके पैर को घुमाए और चारों दिशा में काबा का मुंह जो है द्वार घूमता रहा। ये हमारे पिताजी ने सुनाया हमको जिक्र जी, जी। और हम लोग को बचपन से धर्म के प्रति, बुजुर्गों के प्रति, सब बड़े बड़े कलाकारों के प्रति आस्था और श्रद्धा सिखाया। वो बोलते थे कि कभी भी किधर से भी गुजर जा रहे हो, चाहे वहां मस्जिद हो, चाहे वहां गुरुद्वारा हो, चाहे वहां चर्च हो, चाहे वहां मंदिर हो, माथा जरूर झुकाना। बिल्कुल, क्या बात है।
साजन भाई आप कुछ कहना चाह रहे थे? नहीं, वही बात तो एक ही है, क्योंकि हमारे घर में हमारे जो दादा थे, उनके जो पिता थे, उनके जो पिता थे, उस समय से एक परंपरा चली आ रही थी कि हम लोगों को गुरुमुख जो होना है वो गुरुद्वारे में जाके बाकायदे गुरुमुख होना पड़ता था। तो ये सिर्फ मेरे खानदान में था, मतलब मेरे पूर्वजों में था। काशी में तो बहुत पुरानी परंपरा है संगीत की, और वहां जो विद्वान थे पंडित दिलाराम जी, पंडित चिंतामणि मिश्र, दो भाई थे जो कि हित हरिवंश परंपरा से जुड़े हुए। हित हरिवंश जी जो थे स्वामी हरिदास जी के समकालीन, और वो राधा बल्लभ को उन्होंने प्राकट्य किया था, तो उनके वो प्रमुख शिष्य थे दिलाराम जी और चिंतामणि मिश्र। तो चिंतामणि मिश्र जी तो प्रस्थान कर गए मराठवाड़ा की तरफ, शिवाजी के दरबार में वो राजगायक बन के वहां स्थापित हुए। अब पंडित दिलाराम मिश्र जी जो है काशी आ गए, और काशी में आके उन्होंने वास किया और वहां पे एक परंपरा उन्होंने चलाई संगीत की। तो ये बड़ी पुरानी परंपरा रही है, और जैसा कि काशी आप जानते ही हैं कि इतना पुराना शहर है, नगरी है, और वो भी वेदों और पुराणों में काशी का जिक्र आता है। आप कभी भी वेद में पढ़ेंगे, पुराण में पढ़ेंगे, उपनिषद में पढ़ेंगे, कहीं भी, तो सिर्फ काशी का जिक्र जरूर आता है। और ये भी कहा जाता है कि सांस्कृतिक राजधानी रही। वहां संगीत और साहित्य की जो सरिता है वो माँ गंगा की तरह पवित्र और उसी परंपरा रूप से चली आ रही है, और ईश्वर की बड़ी कृपा है कि वहां काशी विश्वनाथ विराजमान है। वहां गुरु गोविंद सिंह जी ने वहां पे अपने एक स्थापना की गुरुद्वारे की, जो कि अभी भी नीची बाग में है, और वहां पे उन्होंने, उनके शिष्यों ने कहा कि भाई चलिए गंगा स्नान कर लेते हैं, तो बोले गंगा तो यही है। तो लोगों ने कहा कहाँ है गंगा, तो उन्होंने ऐसे धरती को हाथ ऐसे दबाया तो वहां पे गंगा प्रकट, जो कि अभी भी उस गुरुद्वारे में वो गंगा वहां पे उपस्थित है। आप ऐसे हाथ डाल के एक बाल्टी से पानी निकाल सकते एक हाथ। वो ऐसे ऐसे सिद्ध महापुरुष वहां, काशी ऐसा तीर्थ स्थल रहा है कि सारे दुनिया के विद्वान और जो बहुत बड़े शास्त्रार्थ करने वाले लोग हैं, जो बहुत बड़ी विद्या के खोज वाले करने वाले लोग हैं, वो काशी में गए और काशी में उनको प्यार और सम्मान मिला। बहुत सारे विद्वान वहीं बस गए, क्योंकि एक गंगा का निर्मलता था। तो काशी का सौभाग्य है कि हम लोग काशी में जन्मे और ऐसे परिवार में जन्मे कि जहां आज हमारा 7th जनरेशन जो है, हमारे बच्चे लोग जो है वो भी गा रहे हैं, रितेश रजनीश स्वरांश गा रहे हैं, ग्रैंड डॉटर है राधिका वो भी गा रही है। तो ये बड़ी भारी कृपा है उस भूमि का और हमारे वो गुरु लोगों की, कि जिन्होंने ये आशीर्वचन दिया। बड़े बड़े संत महात्माओं को हम लोगों का आशीर्वाद मिला, हम लोगों को, हम लोग बड़े भाग्यशाली हैं। आप जैसे मित्र मिले, आप जैसे शुभचिंतक मिले, तो ये हर आदमी को नसीब भी नहीं होता है कि हर आदमी का आशीर्वाद आपके ऊपर बना रहे। एक्चुअली ऐसा है कि शुभचिंतक मित्र, चलो अमित्र होते हैं, एक चाहिए होता है, नहीं तो रपट, वो परमात्मा ना कबूल नहीं करता रपट कार्ड, जो रिपोर्ट कार्ड होती है, और एक एक अशुभ चिंतक चाहिए होता है। सो वो दोनों कैटेगरी में मैं हूँ। वो तो कबीर ने कहा है ना कि निंदक नियरे राखिए आंगन कुटी छवाए। हम लोग आपकी बड़ी बहुत ही दिल से इज्जत करते हैं, क्योंकि आपने जो विद्या अर्जन किया है और आपने उसको इतने सहेज के सभी रागों को, गुरुवाणी को, इतिहास को जिस हिसाब से आपने रखा है, ये बहुत ही प्रशंसनीय कार्य है, और इसके लिए हमें बड़ा गौरव होता है कि हम आपको जानते हैं। आप हमारे जानने वालों में से एक हैं। आपका प्यार है, सदा रहा है, शुक्रगुजार। बड़ों की कृपा है कि हम अगर कहा मैं फ्लाइंग करता था और सिर्फ ये सुना दादा भाइयों से, भाई अवतार सिंह, भाई गुरचरण सिंह जी से, कि
कोई सीख नहीं रहा है, विद्या खत्म हो रही है, तो 20 साल की उम्र में फ्लाइंग छोड़ देना, कैसे मुझे नहीं मालूम कैसे प्रेरणा हुई कि एक खाई दिख रही थी और जब तक बड़े मिले, बुजुर्गों को ढूंढा, साज बनाने वाले आखिरी ढूंढे, ये बस मैं कृपा ही कहूँगा कि परमात्मा की कृपा रही कि चैन है, सुख है, और आप मेरे से जो पहले कुछ साल चले हुए हैं, कुछ बाद में चले हैं, आप हैं, स्नेह और प्यार शुरू से, जब हम पहली मुलाकात हुई तब मैंने फ्लाइंग छोड़ी थी उस वक़्त, और वो एक जो प्यार मिलना, उसके बाद पंजाब के खंडहरों में जाकर ढूंढना और कैसी कैसी रचनाएं मिली, और तो मैं तो शुक्रगुजार हूं कि आप सबका प्यार रहा और है, उसी का सदका है, नहीं तो कई बार एकांत तो महसूस होता है कि दुख होता है जब हम देखते हैं कि क्या था और क्या हो गया, ख़ास करके पंजाब की तवारीख को जहाँ पर वेद लिखे गए, जैसे आपने पाकिस्तान की बात कही कि इतने हमले हुए हजारों सालों से वहाँ और सब कुछ तहज, और पुरानी प्रथा थी कि लूटते, जब लुटेरे आते थे तो वो ईंट भी पिघाल देते थे कि कई बार उसमें सोना रखा होता था। अभी भी सुल्तानपुर लोधी में पुरानी हवेलियाँ हैं, हमारे मित्र हैं, जैसे मेरे बुजुर्ग भाई साधारण जी को गुरु अमरदास जी ने एक गद्दी बख्शी, एक मंजी बख्शी थी, 22 मंजियाँ थी, 22 मुगल स्टेट थे, उनके प्रोविंस थे, उनमें हर एक में एक मंजी थी, तो अपने गुरु अंगद के गुरु भाई भाई साधारण को गोविंदवाल की सेवा के उपरांत एक मंजी कान सिंह नाभा ने महाकोश में भी उनका नाम लिखा है। तो वो एक और जो बुजुर्ग थे धीर करके, उनका धीर परिवार है, उनकी पुरानी मतलब कितने कितने फुट चौड़ी दीवारें हैं, एक बार रेनोवेशन करने लगे तो राकेश धीर जी कहने लगे कि उसमें से हमें चांदी मिली, और हमने उसी तरह बंद कर दिया कि बुजुर्गों की अमानत है, खोला नहीं उन्होंने, उसी इतने मतलब इतना संस्कार है अभी भी उस परिवार में, परमात्मा की कृपा है कि उन्होंने कहा ये बुजुर्गों की अमानत है, इसको खोला नहीं हमने, कोई सब कुछ दिया हुआ है। तो वो पुराने वक्त में पंजाब में जैसे मतलब जैसे कहें कि वहाँ पे सब कुछ उड़ा दिया गया, सुल्तानपुर लोधी जहाँ गुरु नानक ने, वो सर्वमानपुर था, उसका वेदों में तमसवन करके स्थान है, जैसे वेदों में काशी का जिक्र है, तमसवन था, और उसके बाद उसका नाम सर्वमानपुर हुआ, जो आज से फिर 2500 साल पहले उसकी स्थापना हुई, वहाँ पे कटियान ने अभिनव प्रस्ताव करके, नहीं अभिनव प्रस्ताव शायद कटियान ने लिखा, अभिनव प्रस्ताव था शायद, और कटियान जो एक बहुत बड़े बौद्धि स्कॉलर थे, और फिर उसने महमूद गजनी वगैरह जब आते हैं तबाह करते हैं, सारा सर्वमानपुर जला दिया जाता है, उसमें से देखते हैं कि क्या निकलेगा, फिर सुल्तान खान लोधी उनका एक जर्नैल था, उसने उसको फिर बसाया, लिहाजा सुल्तानपुर लोधी पड़ा वहाँ पे, लेकिन विद्वानों की मंडली चलती रही, अखाड़े रहे वहाँ पे, और इसीलिए गुरु नानक वहाँ रहे, वहीं से उदासियाँ भरी, वहीं से सबसे पहली पोथियों का उनकी लाइब्रेरी वहाँ सबसे पहली बनाई उन्होंने, और वहीं पे रवाब की बख्शिश भाई मर्दाना को भी की। सो ये एक तरह से जैसे कहें कि बहुत दुख होता है कि खंडहरों में चलता रहा हूँ। हाँ जी बिल्कुल, पंजाब का बड़ा रिच कल्चर रहा है, और वहां की जो मस्ती है और बनारस की मस्ती, इसको भी अगर आप ध्यान से देखेंगे कोई शहर हम लोगों को दिखा दो, मतलब स्टेट्स ऐसे दिखे जहां लोग मस्त रहते हैं, खुशहाल हैं, उनके पास इतना भी होगा तब भी वो मस्त रहेंगे, और वैसे ही मस्ती पंजाब में भी दिखी, वैसे ही मस्ती बनारस में भी है, तो कुछ तो संबंध है पुराने वो बहुत बड़ा रिसर्च का विषय है बिल्कुल, लेकिन आपसे ये सब जानकारी मिल रही है, अच्छा लग रहा है, क्योंकि हम लोगों को ऐसे जिक्र सुनने का बड़ा सौभाग्य भी मिला है और सुनने में बड़ा आनंद भी आता है। तो ऐसे ही बनारस में हमारे पिताजी ने हम लोगों को बड़ी अच्छी शिक्षा ये दी कि हम लोगों को एक जैसे कि रियाज करवाते थे तो 2.5 से 3 घंटे के बाद वो आके रोक देते, बोलते थे कि बस अब इसके विषय में जरा चिंतन करो, वाह, और जो किए हो उसके विषय में सोचो, और दूसरी बात यह है कि उसी सिलसिले में वो बुजुर्गों की कहानियां सुनाते, तो उसमें सारे घराने के जितने बड़े बड़े विद्वान हुआ करते थे
उनका वो जिक्र करते थे, उनकी वो विशेषताएं बताते थे। तो इस तरीके से कुछ कानों में हम लोग उन विद्वानों की बात गई, और जिसके वजह से कि आज हम लोग प्रयासरत हैं कि वो सुर लग जाए जो हमारे श्रोता के हृदय में जाके लगे। तो अभी हम लोग उसी प्रयास में लगे हैं। ज्यादा तो हमारे बड़े भाई साहब हमारे गुरु तुल्य भाई हैं, बड़े भाई हैं, गुरु ही हैं। इनसे आप पूछ सकते हैं कि हम लोगों की तालीम कैसे हुई। तो वही सबसे बड़ा मतलब बातों का जो खजाना है वो है कि आपकी तालीम कैसे हुई, आपका संस्कार कैसे बना। आज जैसे आपका संस्कार देखते हैं तो आपने इतने बुजुर्गों की तालीम को सुरक्षित कर लिया, तो वैसे ही हम लोगों को तालीम सुरक्षित करने का एक विधि उन्होंने बताया। विधि भी बताते हैं, गुरु ही विधि बताता है, और वही एक हमको प्रेरणा देता है कि उसको कैसे संरक्षित किया जाए। तो बड़े भाई साहब इस विषय में कुछ और बोलेंगे? नहीं, सब कुछ तो बोला जा चुका है, अब क्या बोलना है। अरे मतलब अब मैं चलो वैसे लड़ाई करवा ही देता हूँ आपकी आपस में। अब देखिए, अब मुझे मेरे ऊपर एक जैसे कहे ना, साजन जी ने कहा कि बड़ी बड़ी कृपा की। वैसे तो वैसे चाहिए कि मैं पंजाबी में बोलता हूँ, आप बनारस की भाषा में बोलें, मजा रहेगा। क्यों जी, आप पंजाबी, मैं पंजाबी बोल रहा, तुसी बनारस की जुबान बोलो। मैं हम बनारस में बोला तो तोरे कुछ समझ में आई नहीं। ले मैनू सब कुछ समझ, मैं पंजाबी ऐसी सारी भाषा समझते हैं। नहीं तो दर्शक हैं, दर्शक बेचारे जो हैं परेशान हो जाएंगे कि पंजाब जाएं कि बनारस जाएं, और अभी लॉकडाउन में ट्रेन भी नहीं चल रही है पूरी। ये वर्चुअल बैठक है, वर्चुअली लेके चलेंगे। अनी मैं पंजाबी च बोलदा, इन्हों जिन्हों कहते मैं पंजाबी का साडा व्यंग हैगा, तुसी खाओ खसमां नू, असी खसमां नू खाने ही रहने हैं। पूरी समझ आ रही है, बड़ा रंग रहेगा, आप जितनी हो सके वो बोलिएगा, बड़ा ये अपने आप में तवारीख रहेगी। या मैं फिर मैं हिंदी च उर्दू चल जाना। मैं भाई साहब बनारसी में कुछ बात करते हैं हम लोग आपस में, उसको आप सुनिए। नहीं मैं एक कहन लगा से, हाँ नहीं तुसी भी करो, पर तुसी मेरे नाल भी गल कर सकते हो। जिथे मैनू समझ नहीं आएगी मैं पूछ लांगा। मैं कह रहा सी तुहाडी मैं लड़ाई करान लगा सी। देखो राजन जी, इन्होंने लाया कहिंदे जी बड़ी कृपा, बड़ी ना कृपा कीती है, तुसी भाई साहब नाल मिला तक कई महीनियां दे विछड़े सी, ते मैं इन्हां नूं पुछ रहा सी कि तुसी शुक्र मना रहे हो कि अफसोस कर रहे हो मिलाण दा। हम बहुत ही खुश हैं कि इतने दिनों के बाद हम लोग आपके बनारसी गाना है कि झूठ बोले कौआ काटे काले कौए से डरियो। एक चीज और बताना चाह रहे हैं आप जी कि लड़ाई आप कितना भी चाहें वो हो नहीं सकती है, क्योंकि हम लोग ऐसे संस्कार में पले हैं, वो हमारे बड़े हैं, वो हमारे गुरु हैं, तो वहां लड़ाई होने की संभावना ही नहीं है। तो आप पानी में पानी डंडा भी मारेंगे तो पानी फटेगा नहीं, तो मत कहिए आप खामखा का। देखो जी, देखो यही पंजाबी लोग हैं, तुहाडे कोल एक नदी साडे कोल पंज है। सो पानी दी फिलोसफी तो असी जानने हैं, और असी पानी नू ना फाड़ दे नहीं, असी दो भांडे च रख दिंदे हैं। फिर तरंग वो बजाने का जल तरंग डंग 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 डंग। वाह बड़ा आनंद आ रहा है। अच्छा जी हुण तुसी हुजूर, हुण राजन जी इन्होंने इल्जाम लाया तुहाडे ते कि तुसी तालीम किदां हुंदी है वो दसोगे। कहते गुरु साहब ही कहते हसंदियाँ खेलंदियाँ, हंसते खेलते उठते बैठते बीच में मुक्ति हो जाती है। तो ये भी अपने आप में संस्कार है लोगों के लिए, वो उनको दीदार हो रहे हैं कि किस तरह हम वार्तक होते हैं, हंसना भी होता है, हर चीज़ रोने धोने की नहीं होती है। बिल्कुल, फूल खिलते भी हैं, खुशबुओं की भी बात इसी दुनिया में होती है,
कांटे भी होते हैं और निरस फूल भी होते हैं। एक निरस जो चीज़ है वो अलूणी सिल जिसे कहते हैं चाटने वाली बात, वो है रियाजत। तो वो जो निरस बात है, जब हम सोचते हैं कि यार काहे को सिर खा रहा है उस्ताद आदमी हमारा बुजुर्ग, क्या घसीटी जाओ सा आ आ आ, अरे भैया अभी अभी भी नाक की आवाज़ है, अरे आ आ आ करी जाओ, अभी नहीं बात बनी। बंदा सोचे यार बात तो बन गई, मुझे स्वाद आ रहा है ना, मेरा जो उस्ताद मेरा जो बड़ा है ना बावरा गया, सतरिया बतरिया गया, इनू सुन नहीं रहा हूं। तो वो बताइए कि आपकी रियाजत कैसे हुई, शुरू कैसे हुई, आपको शौक कैसे बना, आपको जबरन सिखाया गया या आपकी आपके जिगर में कशिश थी कि मैं गाना चाहता हूं? वो देखिए, एक तो इतने पुराने संस्कारों में हम लोग पैदा हुए जहां संगीत की सरिता सैकड़ों साल से बह रही है, तो हमारे पिताजी पंडित हनुमान मिश्रा जी, हमारे चाचा जी पंडित गोपाल मिश्रा जी और हमारे दादाजी पंडित सुरसाहेब जी, उनके पिताजी पंडित गणेश मिश्रा जी, उनके पिताजी पंडित रामबख्श मिश्रा जी, तो ये जो सौभाग्य हमारा है कि ऐसे परिवार में हमारा जन्म हुआ कि जन्म होते ही जो है सुरों की लहरियां कानों में जाने लगी। तो हम लोग बहुत छोटेपन से गाने की तरफ उन्मुक्त हो गए। आपको बताऊं मैं कि जब हम लोग बहुत छोटे थे तो साजन भाई चटाई का तानपुरा बना लेते थे रोल करके, और मैं जो पीढ़ा होता है गाने जिसमें बैठ के खाना वाना खाते हैं, उस पीढ़े को मैं सुरमंडल की तरह यूज करता था जबकि उसमें कोई तार नहीं होता है। तो हम लोग ऐसे अपने गाने गाया करते थे। अच्छा। तो पिताजी ने देखा कि ये दो भाई हैं, दोनों गाएंगे, दोनों एक साथ रहेंगे, तो पिताजी चाचा जी ने हम लोग को युगल गायन की तरफ प्रोत्साहित किया और तालीम दिया। और तालीम देते देते वो बहुत सारी बातें करते थे। वो बोलते थे कि ये बेटा पॉलिश है, जूते में जब पॉलिश करके जब तुम्हारा चेहरा खुद दिखने लगे तब समझो कि पॉलिश हुआ है। वाह वाह। तो जब सुरों का पॉलिश करोगे और उसमें अपना दर्शन करोगे कि ये सुर सही लगा कि नहीं लगा, जब अपने अंतरात्मा में सुर की साधकता, सुर की सच्चाई जब अपने अंदर महसूस करोगे, तब तुम समझो कि पहली सीढ़ी मिली है। तो इस तरह का हम लोगों को शिक्षा देते थे। और अब हम लोगों ने तो उस्ताद फैयाज खान साहब को या बहरे बुआ जी को और बड़े बड़े लोगों को नहीं सुना था। हमने तो बड़े गुलाम अली खान साहब को सुना सामने, उस्ताद अमीर खान साहब को सुना, पंडित भीमसेन जोशी जी को सुना, जसराज जी को सुन रहे हैं अभी तक। लेकिन उसके पहले के जो बुजुर्ग थे उनका दर्शन पिताजी ने कहानियों में करवा दिया। वाह। कि देखो ये तान जो है ऐसी जाती थी, फैयाज खान साहब के जो ऋषभ लगते थे, गंधार लगता था, तो बोलते थे कि ऐसा लगता था जैसे 10,000 वाट का बल्ब जल गया। तो ये सब कहानियां बता बता के हम लोग को सिखाते थे। जब हमें पूरिया एक बार सिखा रहे थे पिताजी, तो पूरिया का मध्यम अक्सर जो है मंद्र सप्तक के मध्यम पे होता है, तो जिस अंदाज से वो जा रहे थे मध्यम पे, मैं नहीं जा पा रहा था, छोटा था। तो बोले कि बेटा तुम्हारे नाना जो थे, पर नाना पंडित नानक मिश्र, यही पूरिया का ख्याल गाते थे जब सुघर बना। तो जब सुगरब ला आ सुगरब ला, तो पिताजी बोलते थे कि जब वो मध्यम पे उतरते थे तो लगता था कि सीने पे कोई 2 मन का पत्थर रख दिया है, ये वजन था मध्यम का। तो अब जब हम पूरिया गाते हैं तो वो जिक्र याद आ जाता है। तो 2 मन तो नहीं, 200 ग्राम का भी मध्यम लग जाए तो हम अपने आप को धन्य समझते हैं। क्या बात है, क्या बात है। ये मुझे याद आ रही है मध्यम से, बड़ी रेयर कंपोजिशंस हैं जिनके वहां सम है नीचे जी। एक रात की विभास है,
गुरु गोविंद सिंह जी का उनका है रचना कि एक रति हाँ एक रति बेन ए एक रति बेन ए एक रति बेन एक रति के श्री भगवान की भाए कृपा थे करति बेन एक रति। वाह वाह वाह, मतलब क्या बात है, बहुत रेयर। आपने जो मैंने सुनी नहीं अभी तक अस्थाई कि जिसकी वहां आपने जो सुनाई मजा आ गया। नहीं, उड़िया की अस्थाई जो है बहुत उस्ताद अमीर खान साहब ने भी मध्यम पे रखा है और पंडित भीमसेन जोशी जी भी मध्यम पे रख के गाते थे। तो ये बड़ी एक पारंपरिक व्यवस्था है कि पूरिया का जो सम है वो मंद्र सप्तक का मध्यम। जैसे रामदासी मल्हार का जो है वो मंद्र सप्तक का पंचम जो है वो वादी सुर माना गया। तो रामदासी मल्हार के जितने भी पद हैं जो पुराने ख्याल हैं उसका सम जो है निचले पंचम पे रखा गया। सकल बन हो ला मोरवा कर रही पुकार सकल बन हूँ। अब यहाँ सम रखा है बुजुर्गों ने, क्योंकि तो पुराने ध्रुपदों में, क्योंकि मेरी ज्यादा स्रोत ख्याल की नहीं रही है ना, तो पुराने ध्रुपद जैसे हुसैनी टोडी या कई हैं जिनकी मध्यम पे सम है, पंचम पे सम है, गंधार तक सम हमने देखा है, उससे नीचे नहीं, मुझे याद नहीं है इस वक्त रेखब या खरच पे कोई गया हो, गंधार तक की रचनाएं हैं, लेकिन ख्याल में मेरी स्रोत में नहीं था, इसीलिए क्योंकि मेरा बहुत कम एक्सपोजर रहा है ख्याल गायकी में। मेरा विषय क्योंकि उस वक्त के भगत जयदेव से लेकर बाबा शेख फरीद से लेकर गुरु गोविंद तक की रचनाओं का उस वक्त तो ख्याल इस तरह था ही नहीं, 1700 तक जो था। क्या बात है, और बताएं जो कमाल की बात है कि दो मन छाती पे भार, और कैसे कैसे आप बता रहे थे कि बुजुर्गों के दीदार जो ऋखब गंधार का कैसे उस्ताद फयाज खान साहब का कैसे प्रमाण देते थे वो, कुछ उदाहरण बताएं अगर आप याद आए उनकी बात बताई हुई। हमारे बनारस के एक बहुत बड़े विद्वान गवैये थे पंडित मिठाई लाल जी। अच्छा जी। तो जिन्होंने 12 वर्ष तक सूरज की रोशनी ही नहीं देखी, नीचे कंदरा बना के वहां रियाज किया उन्होंने 12 साल तक। अच्छा। और वो अप्रतिम गायक हुए बनारस के। उनके विषय में कहते थे पिताजी कि बेटा मिठाई लाल जी का जब तान आता था 3 सप्तक का तो ऐसा लगता था जैसे बड़े थाल में कोई मोती छिड़क रहा है। हाय हाय हाय। मोतियों के दाने गिन लो, ऐसे तान के दाने गिने जा सकते थे। और मोती तो छिड़क रहा है, क्या एक्सप्रेशन है, बिखेर नहीं रहा, छिड़क रहा है, क्या बात, छिड़क रहा, क्या चॉइस। वाह वाह। तो ये सब बातें हम लोगों को वो बचपन में बताया करते थे। और उस्ताद ये अपने पंडित कंठे महाराज जी, उनका एक जिक्र मुझे याद आ गया कि वो जब तबला का अभ्यास करते थे, साधना करते थे, उनको इश्क था तबले से, तो अपने गोद में तबला को लेके वो सिर्फ चाटी बजा रहे हैं।
और मुंह से भी बोल रहे हैं ना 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 ना। अब मैं बहुत छोटा था उस समय, मेरी उम्र होगी 4-5 साल, तो मुझे वो तबले का साउंड इतना अच्छा लगा। उनके सामने ही मेरे नाना का घर था, तो मैं दौड़ के अपने माँ के पास गया और हमने कहा कि एक दोन्नी हमको दे दीजिए। बोले क्या करना है? हमने कहा कि वो बाहर कुछ आया है, खरीदना है। वो पीतल वाली दोन्नी जो होती थी उस जमाने में, दो आना। तो वो पीतल की दोन्नी ले जाके मैं उनके तबले पे रख के उनको प्रणाम किया। रियली 4 साल की उम्र? अच्छा, वाह। हाँ, तो वो जो है अपने वाइफ को बुलाया उन्होंने और बोले कि देखो, हमारे दादाजी का नाम लेके, पर दादाजी का नाम लेके, कि देखो ये गणेश जी इनाम भेजे हैं मुझे। वाह वाह वाह। और तुरंत वहां उठे और उठ के अपने जनेऊ में से चाबी निकाल के अपना अलमारी खोले और उस अलमारी में माथे पे टिका के वहां रख दिया उन्होंने। ये भावना कहाँ मिलेगी? वाह, ये भाव अब कहाँ मिलेगा? बुजुर्गों का सम्मान करना, बुजुर्गों की बातों को याद रखना, उनके लिए श्रद्धापूर्ण होना, आज के युग में ये सब खत्म होता जा रहा है। लेकिन जो असलियत है वो असलियत हमेशा ही रहेगा, सच्चाई हमेशा ही रहेगी। जो श्रद्धा करेगा उसको मिलेगा, जो झुकेगा उसको मिलेगा, जो तनेगा उसको कुछ नहीं मिलेगा। और एक मेरा जो थोड़ा बहुत अनुभव है कि बंदा सोचता है कि इल्ज़ाम लगाता है कि उस्ताद पे, अपने गुरु पीर पे, कि मुझे सिखा नहीं रहे हैं या मुझे बता नहीं रहे हैं, पर चंद लम्हे ही गुजरे थे, समझ आ गई कि इल्म सिखाया नहीं जाता, सीखा जाता है, और सीखने के संस्कार होते हैं तो आता है, नहीं तो ठीक। इसके बारे में आपका क्या अनुभव है? कि बिल्कुल सही अनुभव है। अगर आदमी झुकना सीख ले तो वो तो पेड़ पत्तों, नदी, पहाड़, चांद, तारे, फूल, पौधे, चिड़िया सबसे सीख सकता है, लेकिन झुकाव आ जाए तो, और झुकाव नहीं है तो गुरु से भी नहीं सीख पाता है। तो पहले अंदर झुकाव पैदा करना है, अपने को झुकना है। जब भी आप ऐसे हाथ करते हो प्रसाद के लिए, ऐसे बनाते हो आप, तभी उसमें प्रसाद आता है। अगर आप ऐसे करके हाथ बनाओगे प्रसाद के लिए तो प्रसाद तो वहां से निकल जाएगा। तो ये हाथ का जो एक्सप्रेशन है वो झुकाव का एक्सप्रेशन है, कि आप झुके हुए हो, इस हाथ में, इस अंजुरी में आपको कुछ चाहिए प्रसाद, तो उसमें प्रसाद रहता है। अब हम लोग जाते हैं गुरुद्वारों में तो जो कड़ा प्रसाद मिलता है तो हम ऐसे ही लेते हैं और हाथ धोते भी नहीं है, खाते हैं उसको। वाह वाह। खाने के बाद हाथ नहीं धोते बहुत बहुत ही घंटों तक। तो ये जो है भावना, ये होना चाहिए, तभी प्रसाद मिलेगा। ओशो से जो भी कहते थे लोग कि आशीर्वाद दीजिए, तो बोले कि आशीर्वाद देने की चीज ही नहीं है, आशीर्वाद तो लेने की चीज है। मुझे फहीमुद्दीन खान साहब की बात याद आ गई, उनके पिताजी उस्ताद अलाउद्दीन रहीमुद्दीन खान कहते थे कि बेटा, आशीर्वाद लेने का, दुआएं भीख में नहीं मिला करती, दुआएं लेने का शौक है तो बड़ों की सोबत में बैठना सीखो। ठीक बात। और फहीम साहब कहते थे कि अरे बलदीपा, मैं सोचते रहता था यार कि सुबह से लेकर रात हो गई बैठा हुआ हूँ, अभी भी क्या मेरी टांच लग रही है? कि अरे बेटा, मियाँ साहबजादे, जरा बैठना सीखो, कहे सुबह से बैठा हूँ और काम कर रहा हूँ। और प्रसाद से एक बहुत ही यानी कि बहुत बड़ी कहानी है या ऐतिहासिक वाकया है। तो महाराजा पटियाला और महाराजा कपूरथला, जगजीत सिंह, महाराजा यादवेंद्र सिंह, ये सब बैठे हुए जी। और भाई कान सिंह नाभा, ये तीन लोग बैठे हुए थे और
कान सिंह नाभा जी के बेटे ने, भाई लाल जी ने मुझे बात बताई। आखिरी 2-3 साल मेरा आना जाना रहा 1989-1991 में, तो कहें कि पूरे महल में, कपूरथला के महल में बड़ा समागम था, क्योंकि जितनी कोई शादियां होती थी या कोई समागम होते थे तो उसमें जो गुरबानी गायन कई दहाके मेरे पड़चाचा बाबा ज्वाला सिंह करते थे, और जितने रबाबी थे कान भरते थे, क्योंकि बहुत उनको पुराना दौर था, कचहरियाँ भी कई लोग ईर्खा मतलब हंकार करते थे कि अरे सिखों के पास गाना नहीं है, तो उन्हीं को कहा गया एक दो बार, तो वो मुकाबले 3-3, 4-4 दिन चले, खास करके भाई मोती रबाबी से बहुत बड़ा, जो सबसे बड़े थे, मुखी थे। तो खैर, तो और अरदास जो करते थे वो भाई भाई साहब बागड़िया का परिवार करता था, तो वो आपस में बैठे हुए हैं तो कह रहे हैं कि कई बार मैं रात को सोता हूँ तो स्वप्न देखकर जाग जाता हूँ और पसीनों पसीनी होता हूँ। कहें कि क्या हुआ? कहें कि पूरे दरबार, एक बहुत बड़ा समागम था, रियासत थी, सब कुछ था, और सारी दुनिया से बड़े जो राजा महाराजा नवाब और बेगम सब आए हुए थे, तो वहाँ पे गुरुद्वारा कीर्तन हुआ बाबा ज्वाला सिंह का, और बहुत ही क्या गाया उन्होंने, सब हैरान थे, पूरे राज गायक और गवैये सब अपनी रियासत, राजे महाराजे अपने एंटुआराज लेके जाते थे, सबकी महफिलें होती थी, तो सब हैरान थे कि ये कैसा, ये क्या सुन रहे हैं। तो कहेंगे जब आखिर में एक सेवादार होकर प्रसाद देने, आपकी प्रसाद से मैं बात कर रहा हूँ, कितनी बहुत बड़ा वाक्य है जो हिस्ट्री में हुआ वो मैं बता रहा हूँ जी, कि वो सेवादार कपूरथला रियासत के जो गुरुद्वारा में थे वो आए प्रसाद देने के लिए महाराजा कपूरथला को, तो उन्होंने हाथ ऐसे नहीं किए, ऐसे रहे और ऐसे इशारा किया, उनके एडीसी ने झट से हाथ किया। ओ। तो उनकी रस्म थी कि बाद में बाबा ज्वाला सिंह के जो होस्ट होते थे राजा महाराजा, वो अपने हाथों से झुककर, बाकी जो महाराज उनके रिश्तेदार थे वो हाथ पकड़ते थे बाबा ज्वाला सिंह का, और जो जो होस्ट होते थे वो पैरों में जोड़े पहनाकर उनको खास बग्गी में फिर ले जाने के रवाना करते थे। तो जब वो जोड़े पहनाकर खड़े हुए ही थे, कहें कि महाराज मैंने फिक्र पै गया है, तो महाराज जगजीत सिंह कहने लगे कोई किसे को गुस्ताखी हुई, कोई मैनू सानू हुक्म करो, सानू दसो कि कोई किसी से गलती हुई, कोई कमी रह गई, त्रुटि रह गई, नहीं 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 कोई गुस्ताखी नहीं महाराज। कहने लगे ये जो प्रसाद है ना, एदा अर्थ कृपा है, परमेश्वर दी कृपा। बिल्कुल सही बात, आज तुसी परमेश्वर दी कृपा नु तो मुनकर होए हो, बस मनु फिकर पै गया है। क्या बात है। कहने लगे वो बता रहे हैं महाराज पटियाला और भाई कान सिंह नाभा को, कहने लगे उनके कहने का वो जो अंदा, कहने मैं महाराज कपूरथला कि जब से इनके बुजुर्गों ने अंग्रेजों से हाथ नहीं मिलाया 1840 में, मेरे बुजुर्गों ने उनको गुप्त एक गांव में, मतलब क्योंकि मेरे बुजुर्ग बड़े रहे, सबके उस्ताद प्रणाली रही हमारी, सबके जितने बड़े परिवार थे मेरे किसी न किसी बुजुर्ग से सीखे हैं, इवन पैनी साहब में बाबा प्रताप सिंह जी ने मेरे चाचा बाबा ज्वाला सिंह जी को कहा कि यहाँ विद्वान कोई भेजे, तो उन्होंने भाई राम सिंह चिवंडे वाले, मेरे उस्ताद भाई अर्जन सिंह तरंगर 1920s-30s की बात कर रहा हूँ मैं, जब उनको वहाँ भेजा और वो प्रथा वहाँ से विद्वता की एक नए दौर से शुरू हुई, बाद में फिर रबाबी भी आए, भाई अर्जन सिंह तरंगर ने कईयों को, भाई रूड़ा बूढ़ा जिनके साथ बजा, सबको लेके आए, एक प्रथा वहाँ चली। तो कहें कि उनका जो कहने का अंदाज था कि वो हमारी रियासत में हमारे प्रजा के तौर पे नहीं थे, क्योंकि बड़े थे तो जितने राजगुरु होते थे उनसे सीखने जाते थे, महंत गज्जा सिंह भी सीखने गए, महाराजा भूपेंद्र सिंह ये सब उनसे सीखे गुरबानी की जो पुरानी रवायतें, इकट्ठे बैठकर सीखते थे, भाई हरदमन सिंह बागड़िया, महंत गज्जा सिंह और बाबा महाराज भूपेंद्र सिंह। वो जो अंदाज था कहने का कि ये कृपा तो मुनकर हुए ने हाथ, परमेश्वर कृपा तो, और कहने लगे कि 6 महीने बाद रियासतें टूट गई। ये जो आपने बात, इसलिए मैं बता रहा हूं कि ये प्रसाद जो है इसका कितना बड़ा एटिकेट है, और ये वाकया मतलब हमें हिला देता है वो, कि इतनी शान और शौकत में ऐसा ऐसी अथॉरिटी रखना, ऐसा हक कमा लेना कहने योग्य के अतिथि, अपने ही मेहमान नवाज को कहना, और जो महाराज हो इतनी बड़ी रियासत का उस वक्त,
कि मैं फिक्र पै गया है, मुझे फिक्र हो गया है। सो ये जो आपने इसमें जो खास करके जो शिक्षार्थी हैं, खोज शास्त्री हैं संगीत के ही नहीं, लिटरेचर के भी या चित्रकला मूर्तिकला नृत्य कला के जो जो बात पंडित राजन और साजन मिश्रा कह रहे हैं, ये बेसिक इंग्रेडिएंट्स है दोस्तों, इनके बगैर आता नहीं है इल्म। आप मैकेनिक बन जाएंगे, नकले उतार सकते हैं, पर वो नकले उतारने वाले नकलची बंदर ही कहलाते हैं, वो असल नहीं होते, वो खरा सोना नहीं होता है। ये बहुत ही बड़ा सबक है और गुरबानी में खास करके कितना अगर जैसे मैंने 3-4 दिन पहले भी अहंग के ऊपर बात कही कि श्रृंगार सारे भी हो जाएं, लेकिन अहंकार आखिरी सबक है जब मिलता है कि अब सब कुछ हो लिया ना, अब अहंकार को मिटाना है, उसके बगैर जैसे कि सुनो सहेरी मिलन बात कहो, सगरो अहंग मिटावो तव घर ही लालन पावो तब रस मंगल। और ये कहते हैं कि सगरो अहंग मिटावो तब, कंडीशन गुरु अर्जन देव महाराज, तब रस मंगल और गुण गावो, यानी कि गाने का भी असल हरि कीर्तन के गाने का स्थान तब है जब अहंकार मिट चुका है। जब अपना आपा अभी जीवित है तो वो कैसे गाएगा, अपनी तारीफ जो करना जानता है, अपनी शक्ल ही देख सकता है जो, वो किसी की तारीफ क्या करेगा। ये बहुत बड़ा सबक है, सबको ये सुनना चाहिए। हाँ जरूर। और तो जी कहें, मैं ये कह रहा था कि यहाँ पर थोड़ा सिग्नल का प्रॉब्लम है देहरादून में, और ये बैटरी भी इसकी थोड़ी जा रही है। हाँ। तो आप थोड़ा साजन भाई से बात करें, मैं इसका चार्जर लगा लेता हूँ। जी ठीक है। हाँ जी, फिर बात आपसे करूंगा। जी, मैं जी साजन जी, आपने आपने इल्जाम लगाया भाई साहब पे कि आपको सिखाते थे आपके गुरुजन हैं, इनसे कितना मुश्किल रहा? ये मैं भाग्यशाली हूँ। आपको प्यार से बर्ताव करते हैं कि बड़े भाई होने का नजायज फायदा भी उठाते हैं? नहीं नहीं, कोई नजायज फायदा नहीं है, और बड़ा मित्रवत व्यवहार है। बड़े भाई होने के बावजूद भी उनका जो व्यवहार है बड़ा मित्रवत है, फ्रेंडली है, और चूंकि एक रिस्पेक्ट अपनी जगह है। हम लोग आप में जोक्स भी करते हैं, हंसते हैं, कभी जंगल जाते हैं, तो हम लोगों का जो जीवन लाइफ स्टाइल जो है वो हम लोगों का बड़ा भाई एक बॉन्डिंग वाला है। ये कुछ ऊपर वाले की कृपा है, और हमेशा वो मार्गदर्शक की तरह हमको दिशा दिखाए वो, और आपको सुन के भी ताज्जुब होगा कि वो स्टेज पे जब वो बैठते हैं तो हमारी तालीम वहां ज्यादा होती है, क्योंकि मेरा उस समय कंसंट्रेशन लेवल जो है वो बहुत हाई हो जाता है, तो वहां मैं ज्यादा सीखता। तो पिताजी के बाद में जो सीखने की प्रक्रिया वो स्टेज बन गया। पिताजी के सामने तो हम दोनों भाई बैठते थे, और उन्होंने हाँ एक चीज जरूर सिखाई, सुनने की विधा उन्होंने सिखा। जब बड़े भाई सब गाते थे तो उसके बाद मेरा नंबर आता था तो मैं भी गाता था, तो बीच बीच में वो रोकते थे, बेटा सुनो पहले, समझो किस तरीके से उसको अदा करना है, अभी इन्हीं का दोस्त नहीं हुआ तब तक तुम भी घुस गए, तो पहले उस चीज को सुनो। तो वो जो सुनने की प्रक्रिया उन्होंने डेवलप की, उससे बड़ा इजी हो गया आज का लाइफ। और भाई साहब जैसे गायक, मैंने तो ये देखा कि ये बड़े चैलेंज को लेते हैं और बड़ा रिसर्च करते हैं अपने गाने बजाने को लेके, इतने सिंसियर हैं। आपको मेरी आवाज आ रही है? आ रही, आ रही। हाँ जी, मैं सुन रहा हूँ। हाँ जी, आपका एक्सप्रेशन नहीं दिखा तो हमने सोचा शायद आप, मैं पानी की रिक्वेस्ट कर रहा था, मैं उठ के जाना नहीं चाह रहा था लिख रहा था मैं टेक्स्ट। कोई नहीं, आप चोर करे चोरी तो पकड़ा जाए यही सारी बातें हैं, और बड़ा प्रेम है। और आज के दौर में भी हम लोग बहुत भाग्यशाली हैं कि हमारा परिवार, हमारे बच्चे, हमारी बहुएं, हमारे ग्रैंड चिल्ड्रन, हम लोग ज्वाइंट फैमिली में हैं,
तो ये बड़ी भारी एक ईश्वर की कृपा है दिया हुआ है। आज हम लोग 14 लोग एक साथ एक किचन में खाना खाते हैं, ये भी बहुत बिरले वाली बात है कि आज के जमाने में, तो ये बिना कृपा के नहीं होता है। तो आप प्रयासरत रहेंगे तो आपको मिलता रहेगा, जैसा कि आपने भी कहा कि प्रसाद के लिए, जैसा भाई साहब ने भी कहा यही बात। तो जब तक आप प्रयास ही नहीं करेंगे, प्रयत्न ही नहीं करेंगे किसी चीज को प्राप्त करने के लिए, तो वो कैसे प्राप्त करें। तो इसलिए सबसे बड़ी बात तो ये है कि आपके अंदर में सचमुच का विनम्रता घटित हो जाए। एक प्रिटेंड करके विनम्र दिखाना, पैर छूना, उसमें आप कुछ प्राप्त नहीं कर सकते। जब तक ये श्रद्धा बस आप नहीं झुकेंगे, जब तक अंदर पिघलेंगे नहीं ना, मोम बनाना पड़ेगा, आपको मोम बनना पड़ेगा। जब तक आप अंदर नहीं पिघलेंगे तब तक वो सुर जो है वो नहीं लगेगा। तो इन सब बातों को हम लोगों को बड़ा प्रेरित किया हमारे पिताजी और चाचा जी ने कि बेटा दूसरों के चक्कर में मत रहो, तुम अपना साधना को देखो, अपने मन को देखो। जब भी कहीं ऐसा लगे तो गृहबान में झांक के देखो, किसी को कुछ कहने के पहले उन बातों को सोच लो कि ये मैं उचित बात कर रहा हूं कि नहीं कर रहा। तो इतना जब आपको एक तालीम दिया जाता है और आपके ब्रेन को वॉश कर दिया जाता है, तो उस ब्रेन वॉश होने के लिए भी आपको समर्पण करना पड़ेगा। और वैसा ट्रेनर भी होना चाहिए जो कि आपका ब्रेन वॉश करके इन बातों को प्यार से, श्रद्धा से भर दे। वाह, बेशक। और जो शिक्षा की बात थी पिताजी की आपके, वो आपको क्योंकि आपसे बड़े हैं कुछ साल, तो कुछ ऐसा दौर होगा जब आपने उनको सिर्फ तालीम लेते देखा होगा, वो समय कैसा था? वो आप मतलब आपके लिए क्या, किस तरह से आप देख रहे थे उस क्रिया को कि एक बड़ा जो है, एक आपसे दूसरे बड़े को जो विद्या का जो प्रवाह चल रहा है, वो उसकी कुछ याद है हमसे साझा करें? बिल्कुल, वो तो हर समय याद आता है। जैसा कि मैंने अभी कुछ देर पहले ही कहा कि उन्होंने मुझे सुनना सिखा दिया, गाना भैया को सिखाया और मुझे सुनना सिखा दिया। तो वो जो ट्रैवलिंग है, वो ट्रैवलिंग आपके साथ साथ, वो गाने के साथ साथ आपका ट्यूनिंग है, आपका जो कान है, ईयर जो है, वो ट्यून्ड हो गया। तो वो फ्रीक्वेंसी हमको पकड़ना आ गई और भाई साहब का जो लेवल है वो हमसे 5 वर्ष बड़े हैं, और वो भी कुछ ईश्वरी कृपा से ही पैदा हुए हैं। कहना तो ये नहीं चाहिए कि हमारे बड़े भाई हैं तो मैं उनके लिए कुछ ज्यादा ही विशेष बोलूं, लेकिन मैंने अपने जीवन में ये अनुभव किया, एक महात्मा के आशीर्वाद से ये पैदा हुआ और उनकी कृपा। और हमारे जो गायनाचार्य पंडित बलराम दास, उनकी कृपा इनके ऊपर ऐसी हुई कि जिस राग को जिस दृष्टि से ये देखते हैं, मैंने बहुत कम ऐसे गवैयों को देखा है, और बड़ा अधिकारपूर्ण गाते हैं क्योंकि उसके पीछे उनका रिसर्च सोच है। बहुत सारे लोगों को सुनने के बाद एक अपना निचोड़ वो निकालते हैं, और मैं लकी हूं कि वो इतने सारे लोगों को सुन के निचोड़ निकालते हैं किसी बात का, अब मुझे वो ऐसे ही निचोड़ा हुआ मिल जाता है रस। तो आई एम सो लकी, और बड़ा अच्छा चर्चा हो गया। तो सबसे पहली याद क्या है आपकी, जिसे कहें शिक्षा की? वही जैसा ने पहले ही बताया आपको कि जब बचपन में हम लोगों का कान जैसे ट्यूनअप हुआ, तो हमारे पड़ोस में काशी में एक मोहल्ला है कबीर चौरा, जहां बनारस के सभी बड़े कलाकार वहीं निवास करते, अभी भी निवास करते हैं। बहुत सारे लोग वहां से मूव हो गए, बाहर भी चले गए।
तो उस मोहल्ले में हमारे घर के बगल में हमारे गुरुजी पंडित बड़े रामदास जी का घर था, तो वहां सुबह 6 बजे से संगीत शुरू होता था और दोपहर में सिर्फ 2 घंटे के लिए ब्रेक होता था ताकि आप भोजन कर सकें, रेस्ट कर सकें। उसके बाद फिर वो 4 बजे से शुरू होता था तो 11 बजे तक वो रियाज चलता। शिष्य आते थे, जूनियर सीनियर एक एक बैच आता था, उनको तालीम देते थे। तो वो दिन भर का संगीत कान में जाता था। मेरे पिताजी चाचा जी ये अपनी प्रैक्टिस कर रहे हैं 4-4, 6-6 घंटा। मेरे चाचा जी पंडित गोपाल मिश्रा जी वो बहुत रियाज की, वो एक एक दिन में 12-12 घंटे का बैठक करते थे। और मिट्टी का चबूतरा था, उसमें उनके पैर जो है पसीने से लथपथ हो जाते थे, तो समझ लीजिए कि 1 फीट 1.5 फीट उसमें गड़ जाते थे, इतना पसीना बहता था। लेकिन वो एक हठ योग था उनका, तो वो करते थे। तो वो सब बातें जो है कानों में जाया करता था। और पड़ोस से कहीं से गाना चल रहा है, कहीं सितार चल रहा है, कहीं नृत्य चल रहा है, उसी गली में सितारा देवी जी, गोपी किशन जी हुए, उसी गली में पंडित शांता प्रसाद जी, गुदई महाराज जी, उसी गली में पंडित किशन महाराज जी, पंडित शारदा सहाय जी, तो मतलब सारे कलाकार वहीं वास करते हैं। वहां हर जगह संगीत का अपना अभ्यास चलता था। तो वो कानों में गया। और फिर वो हमारी माँ जो है, हम दोनों भाइयों को दो तरफ लेके सोती थी, तो वो सुबह सुबह 5 बजे कबीरदास जी का मंदिर हमारे घर से बिल्कुल सटा हुआ, उनका दरवाजा हमारा दरवाजा में सिर्फ हमारे ख्याल से 8 फुट का दूरी है उनका जो दरवाजा है मेन डोर हमारे घर से 8 फुट की दूरी। वहां सुबह 5 बजे का एक बेल बजता था ताकि वहां आरती वगैरह शुरू, उस समय माता जी हम लोगों को उठा दे। और एक भैरव की बंदिश थी, मोहन जागो भोर भैला, मोहन जागो भोर भैला, अब काहे नैनाल सिलावा, मोहन जागो भो। अब ये गाती थी और हम लोगों को भी सिखाती थी। अच्छा। तो हम लोगों का 5 बजे जो है, चूंकि मदर की तरफ से भी संगीत था, फादर की तरफ से भी संगीत था, तो कई बार तो ऐसा होता था कि पिताजी कोई बंदिश सिखाए और हम लोग भूल जाते थे। अब शाम को उनको सुनाना है तो मदर से या अपनी बड़ी सिस्टर से पूछते थे, तो वो अस्थाई अंतरा पूरा बता देती थी, याद हो जाता था, हम लोग सुना देते। तो इस तरीके से शिक्षा हुई और अभी तक शिक्षा जारी है। अभी भी हम लोग विद्यार्थी अपने आप को समझते हैं, जो अच्छी चीजें जहां से भी मिलती हैं उसको अपने अपनाने में हमें कोई गुरेज नहीं है। और पिताजी ने यही समझाया कि बेटा ये ईश्वरी प्रदत्त विद्या है, ये जो हम लोगों ने घरानों में बांध दिया है चीजों को, ये घरानों से ऊपर की विद्या है, ये प्रकृति का दिया हुआ सुर है। किसी ने ये नहीं कभी कहा कि प्रकृति का घराना है, सब अपने अपने घरानों के ढोल नगाड़े लेके पीट रहे हैं कि ये विशेषता है। अरे हर इंसान अपने आप में एक इंडिविजुअल है, उसको प्रकृति ने बनाया है, उसका सोच, उसका सुर लगाने का अप्रोच अलग है, आपका सुर लगाने का अप्रोच अलग है, आपका सुर सुनने का अप्रोच अलग है। तो ऐसे जो विद्वान मिले, इवन वो तो गली में भी कोई भजन गाते हुए सारंगी बजा के जाता था, अच्छा लगता था, तो बोले सुनो यार मुझे सिखा दो। अरे वाह वाह। तो ये भाव जब आपके अंदर में हो जाएगा कि आप हर जगह से सीखने के लिए लालायित, तो 5% 10% कुछ तो घटित होगा आपके जीवन में। ये अभिव्यक्त भी नहीं किया जा सकता, उनको शब्द नहीं दिए जा सकते, उनको सिर्फ महसूस किया जा सकता है। और हम लोग जब गाने बजाने बैठते हैं, जब तानपुरा मिल जाता है, तो उस समय
उस चीज का एहसास होता है कि यार कुछ तो हो रहा है, अंदर कुछ घटनाएं घटित हो रही। कभी कभी सुर लग जाता है, सच्चा सुर लग जाता है तो रोमांचित हो जाता है। तो यही आनंद है संगीत का। और सभी घराने के बड़े बड़े विद्वान, इतने बड़े बड़े लोग हुए, उस्ताद हुए, पंडित हुए, सभी ने अपने अपने जो भावनाओं से रचना की, उन रचनाओं को तहजीब से गाना बजाना भी आना बहुत जरूरी, उन शब्दों को जानना बहुत जरूरी। जब तक आप उन शब्दों को नहीं जिएंगे, तब तक आप उस भाव को नहीं जी सकते। तो इस तरीके से हम लोगों को समझाया सिखाया और चल रहा है अभी भी दौर। और बड़ा अच्छा लगा आपसे बात। आप भाई साहब एक मिनट जुड़ रहे हैं, एक मिनट उनको ऐड कर लें, वो लग गया है। अरे ये, हाँ जी, यहाँ सिग्नल का बहुत प्रॉब्लम हो रहा है भाई साहब। अच्छा, सिग्नल का इशू हो रहा है। जी जी, भाई साहब बांधी उन्दी भी आता है ना उधर, तो बड़ा वो ठीक है। मेरा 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 नमस्कार आप स्वीकार करें, आपके सभी श्रोताओं को हमारा बहुत बहुत प्रणाम नमस्कार। और आपसे इतनी अच्छी बात करने के लिए आपने ये अवसर दिया, इसके लिए आपको हार्दिक धन्यवाद। अब मुझे ये नहीं समझ आ रही कि आपने ट्रेन से मेरा डब्बा खोल दिया है या आप अपना डब्बा अलग करके जा रहे हैं किसी और पटरी पे। नहीं, डब्बा नहीं, ये स्काइप चल ही नहीं रहा है भैया। अच्छा, ये वैसे तो जुड़ गया है। आपको आपकी आवाज सुनाई दे रही है, इसकी आपकी स्क्रीन अगर आप खोलेंगे ना तो कम से कम आप अलविदा कहना है, आप अपनी मूरत दिखाकर, मुखड़ा दिखाकर अलविदा भी कह सकेंगे। मेरा अलविदा अभी से ही ले लीजिए। मैं इतना टेक्नो से भी नहीं हूँ, तो इसलिए मुझे समझ नहीं आ रहा कि करना क्या है। अरे आपने देखिए कि ये सोरांस अगर नहीं होते तो हमारी ये गुरु मुलाकात नहीं होता। नहीं नहीं, बहुत बहुत आपका, देहरादून वालों को सबको हमारी तरफ से प्रणाम। हम दिल्ली वाले दो चार मिनट और गपशप करेंगे, जल्दी से आपसे बात करूंगा। बहुत बहुत शुक्रिया, आपने समय निकाला जी। नमस्कार नमस्कार, बहुत ही खुशी जी। तो जी, आई थिंक ये बहुत जो संस्कार की और एक माहौल की जो कमी है और एक जो घरानों की, दो बातें आपने जो बात कही उसमें से जो मुझे बहुत यानी कि समझ रहा हूँ कि सुनने के लिए बहुत ज़रूरी है लोगों को, क्योंकि आज का जो दौर है संगीत के नाम पर जो हो रहा है, इल्म के नाम पे जो हो रहा है, वो भला नहीं है। लगता है कि बहुत कुछ हो रहा है पर नहीं हो रहा है। एक तो नया उतना अच्छा उच्च पाए का नहीं हो रहा है, उसका कारण ये है कि जो पुराना उच्च पाए का है उसके साथ एक मिलन नहीं है, एक जैसे कहें संवाद नहीं है। जो भाई साहब ने भी जो डिस्कोर्स की बात की कि दो ढाई घंटे के बाद विराम लगा देना और फिर बात बतानी, चिंतन करना सिखाना, उसका डिस्कोर्स करना सिखाना। अब जैसे मैं और प्रोफेसर एस के सक्सेना हम बातें करते थे तो एक दिन मुझे बताने लगे कि वो कह रहे बल्दी भैया, उनका तकिया कलाम था, चाहे छोटा हो बड़ा भैया कहते थे वो उनका, तो कहें कि अरे अलाबद रहीमुद्दीन खां एक दिन गाने लगे तो मेरा भी नाक में एसी उसी चल रहा है, लेकिन मतलब नासिका निरन नासिका और नासिका से फिरा देना बगैर हाथ लगाए, उस वक्त मैं तो हैरान हो गया। मैंने कहा अच्छा, बाद में कई साल लगे उसको फेरने के लिए मेरा। और मैंने कहा कि अच्छा आपके ऐसे भी सोचते हैं। मैंने कहा हमारे जो गुरबानी में जो मैंने जो देखा है कि अगर तीन सप्तक हैं तो मन से जो बात होती है वो एक जगह पे होती है, चाहे बंदिश कहीं से भी शुरू हुई, मन से बात एक जगह पे होती है। अगर हर्ष है, खुशी है, तो उसकी अस्थाइयाँ हो, चाहे बंदिश के बीच में हो, अंतरे में, संचारी में, अभोग में, जहाँ भी हर्ष की बात हुई या ऐलान हुआ कि सेलिब्रेशन का कुछ हुआ, वो
तार की तरफ जाएगी अगर बहुत चिंता या वो हैरान हो गया कि कैसे ये। मैंने कहा जी मैं तो ये बातें करता हूँ तो घर वाले मेरे कई कहते हैं, कह रहे छोड़ तू गाना सीख तू ये बातें मत करा कर, कह रहे कि नहीं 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 वो डॉक्टर सुमति मुटारकर और सक्सेना साहब कह रहे नहीं भैया ये हमारे हमारे हिंदुस्तान की तवारीख है डिस्कोर्स की, ये जो तुम बातें जो कर रहे हो इनको छोड़ना मत, ये करते हो तो हमारी कितने साल फिर तकरीबन 24-25 साल हमारा इतना गहरा संवाद रहा लय के ऊपर स्वर के ऊपर। ये जो आपने बात कही कि भाई साहब ने भी जो बात कही वो बहुत ही आई थिंक सुनने वालों के लिए खास करके जो आने वाली पीढ़ी है उनके लिए बहुत लाजमी है कि विद्वानों से सिर्फ राग और ताल की सिर्फ चीज़ें सिर्फ ग्रहण कर लेना नहीं, उनके पीछे जो चिंतन है कि जो विद्वान होता कौन है, विद्वता आती कैसे है, विद्वान बना कैसे जाता है, वो क्रिया की समझ और उसके ऊपर फिर अमल बहुत जरूरी है। दूसरी जो आपने बात कही घराने की, इसके ऊपर जरा एक दो मिनट और अगर आप करें, क्योंकि राग और नाद एक सिलसिला है, राग की परंपरा है ताल की परंपरा है, जैसे एक दरिया है या समंदर है उसमें से बादल बन के आते हैं, कोई अमृतसर में बारिश हो गई कहीं बनारस में हो गई बड़ा बादल आप इधर इस छोर से दूसरे छोर तक देख नहीं सकते कि बीच में फाड़ कहाँ से आ उसी हिंद महासागर से रहा है, तो सिर्फ नदियों के नाम पर घराने बना ले नहीं, भूल जाता है बंदा कि पानी तो एक जगह से आ रहा है, कि राग और नाद जो है वो एक है। इसके ये 19वीं शताब्दी के आखिर में आई थिंक 1857 के बाद ये प्रथा शुरू हुई, इसका नुकसान बड़ा हुआ, यानी कि जैसे विद्या बंट गई, जैसे पुराने बुजुर्गों से हम सुनते हैं अगर वो डागरवाणी का फॉलोअर है वो खंडारवाणी की चीजें भी गा रहा है, सब कुछ याद होता था सबको। आप उस दिन मालश्री की आपने, मैंने स्वामी हरिदास का मुझे कैसे याद, देखो वो किसी को नहीं याद था, मेरे दादा भाई अवतार सिंह ने कराया, मैं चार ताल आए हो लाल उनका ध्रुपद, आपने सादारंग जी की चीज सुनाई, अब कहें कि सादारंग अदारंग का बनारस से क्या लेना देना, पर इल्म देखो याद है सबको, हमें भी याद है। और इसके बारे में आप कैसे देखते हैं, ये बहुत जरूरी विषय बन चुका है मेरे लिए। देखिए ये घराना जो बना पर्टिकुलर एक स्टाइल को प्रिजर्व करने के लिए हमारे हिसाब से, जहां तक हमारी छोटी समझ है, कि जैसे कि किराना घराना है वहां सुर का जो एक साधना, सुर की मासूमियत को उन्होंने साधा उस्ताद अब्दुल करीम खान साहब ने, और उसका प्रचार प्रसार हुआ। लेकिन अब आप ये देखिए कि किराने घराने में बहुत सारे ऐसे गवैये हुए जो कि कहीं भी अब्दुल करीम खान साहब से मिलते जुलते नहीं दिखे। ये बात आगरा है, आगरा पर्टिकुलर एक स्टाइल वहां पर डेवलप हुआ जो फयाज खान साहब ने इतना उसको आगे बढ़ाया, विलायत हुसैन खान साहब, बहुत सारे उस्तादों ने उसको इतना रिच किया, बंदिशों से रिच किया, प्रेजेंटेशन से रिच किया। ऐसे ही हर घराने में जयपुर अतरौली रामपुर सासवान या जितने भी घराने हैं हर जगह के विद्वानों ने ये कभी नहीं देखा कि यार ये हम इनसे अलग हैं। ये बाद की पीढ़ी जो उनके बाद की पीढ़ी वो तो साधक लोग थे, वो तो संत लोग, उनको इन सब चीजों से लेना देना नहीं, वही सास सुर है सारे गामा पधनिसा हर घराना गा रहा है, सारे गामा पधनिसा तो अलग घराने का नहीं है ना। तो अब किस बात की लड़ाई कर दो कि हम विशेष, अरे कोई तान के एक्सपर्टीज हो गए, कोई लयदारी के एक्सपर्टीज हो गए, कोई सुर के एक्सपर्टीज हो गए, तो इनको तो आपको सबको मिला के एक बगीचा, एक ब्रंच, आप फ्लावर बना के अगर आप प्रस्तुत करते हैं तो उसमें कितना आनंद रहेगा, आंखों को कितना सुख मिलेगा। तो अब समय आ गया है कि इन सब बातों से ऊपर उठें और जो विद्वान है उनकी रचनाओं को संरक्षित करें, उनको गाने का प्रयत्न करें। अब अभी के विद्वान जो हैं बहुत सारे इस समय नामी गिरामी लोग हैं, वो अपनी अपनी बंदिश बना के गा, पुराने जमाने की बंदिशों को ही छोड़ गाना, अब अपनी बंदिश बना के गा रहे हैं। अभी नए नए बहुत सारे घराने प्रकट होने लगे, मतलब कि घरानों की गिनती
खत्म करने के बजाय आप और बढ़ाते जा रहे, तो ये बड़ा दुखद है। आप थोड़ा सा तो ठहर के थोड़ा सोचने का, अगर थोड़ा ईश्वर ने आपको दिमाग दिया तो थोड़ा सा उसको एहसास कर कि कैसे कैसे विद्वान हुए। जैसे कि हमने पिताजी का जिक्र आपको बड़े भाई साहब ने सुनाया कि उस्ताद फैयाज खान साहब का बेटा जब ऋषभ लगता तोड़ी का तो लगता था कि 10,000 वाट का बल्ब जल। अब ये जो एक उदाहरण दे रहे हैं कि इतनी रोशनी हो, मेरे नाना जी का जिक्र किया कि पूरिया में मध्यम ऐसा लगा कि जैसे दो मन का पत्थर रख दिया सीने पे, मध्यम का इतना वजन। तो इन सब बातों को अगर आप नहीं सोचेंगे कि कैसा सुर लगा होगा कि मेरे पिताजी को संगीत का, वो बोल रहे हैं कि बेटा ऐसी रोशनी प्रकट हो गई उस ऋषभ में, तोड़ी गा रहे थे खान साहब कलकत्ता में, तो जब वो ऋषभ पे खड़े हुए तो ऐसा लगा कि रोशनी हो। गुलाम अली खान साहब के बारे में, अमीर खान साहब के बारे में, केसर बाई जी के बारे में, मोगू बाई जी के बारे में, किशोरी जी, हर लोगों की चर्चा क्यों, उसमें एक क्वेश्चन मार्क अगर हम लगा के उस चीज को देखें कि ये क्यों अच्छे हुए। गाना बजाना तो लाखों आदमी कर रहे हैं, उसमें से कुछ विशेष क्यों हो जाता। आज सितार इतना बज रहा है या उससे पहले भी बहुत सितार बजा है, लेकिन पंडित रविशंकर उस्ताद बिलाए दो क्यों। तो उस क्यों को सोचने के लिए थोड़ा आपको संभलना पड़ेगा, अपने अंदर थोड़ा चिंतन करना पड़ेगा, तब जाके वो क्यों का आंसर मिलेगा। तो हम लोगों को जो तालीम दी गई उसमें हमेशा यही कहा गया कि बेटा एक क्वेश्चन मार्क लगा के अपने जीवन में रखना, मैं ये कर रहा क्यों, मैं ऐसा सोच रहा हूं क्यों। तो वो क्वेश्चन मार्क जो है आपको एक मशीन के रूप में आपको चलाता रहे और उसका आंसर मिलता जाएगा, फिर आप क्यों लगाएंगे। वो कहने का तात्पर्य यही है कि सब घराने के जो भी बुजुर्गवार हो, और ये 250-300 साल या 400 साल की परंपरा है घराने की, ये तो प्रकृति का देन है। कब से संगीत सरिता बह रही है, कब से लोग कीर्तन कर रहे हैं, हजारों हजारों साल से कीर्तन चल रहा है, सुर में गा रहे हैं, सीताराम सीताराम भी कर रहे हैं तो सुर में कर रहे हैं, उनका अपना स्वर है, उनका अपना भाव है। आज 600 साल की परंपरा गुरु नानक देव जी के यहाँ रागियों की है, तो क्यों है, क्योंकि उसमें प्रेम उनको मिल रहा है, उनको श्रद्धा मिल रहा है। लेकिन दुखद स्थिति यह है कि जो कि आपने पहले ही प्रकट किया कि आज फिल्मी धुन पर गुरुवाणी गाया जा रहा है, ऐसा नहीं होना चाहिए। जो पारंपरिक है उस परंपरा का निर्वाह होना चाहिए। गुरुओं ने कितनी कठिन तपस्या के बाद वो परंपरा को बनाया, तो हमारा कर्तव्य है कि हम उसको नहीं 100% तो 50% तो बचाएं। तो इसलिए उन परंपराओं को, उनकी स्टाइल ऑफ सिंगिंग को हम जरूर प्रिजर्व करें, लेकिन ऐसा नहीं हो कि हम दूसरों को कह दें कि नहीं नहीं ये तो बेकार है, ये कुछ नहीं। हर इंडिविजुअल जो है ईश्वर ने उसको ऐसा बनाया है कि हर इंसान के अंदर में एक खूबसूरती है, बशर्ते आपका निगाह ऐसा होना चाहिए कि उस खूबसूरत चीज को देख सके। तो ऐसे ही है जीवन का। एक ना जैसे घराने, फॉर एग्जांपल, चाहे परंपराएं 300-400 साल के कई परिवार हैं, लेकिन घराना एज ए घराना आइडिया 1800 के अखीर में जाकर उत्पन्न होता है कि फलाना घराना फलाना घराना। पहले गांव के प्रथा के शाम चरासी पिंड है, घराना नहीं कहलाता था, तलवंडी वाले ने जी शाम चरासी वाले वाले कहलाते थे, है ना। अब ये घराना अक्षर आ गया। लेकिन अगर जैसे आजकल या 20वीं शताब्दी कहा कि किराने वाला स्वर देखता है, अब मैं किसी से बात करता जी हमारी शुद्ध वाणी है जी, तो मैं क्योंकि पुरानी पांदी हूँ पुरानी परंपरा का, मैं फिर पूछता हूँ कि भैया कि राग और स्वर को और लय और ताल को अटेंड करने का, उसकी सेवन और सेवा करने, सेवा और सेवन करने का एक तहजीब, एक तरीका बना है,
एक एक अदा और एक संस्कार बना है कि स्वर यू नो कैसा हो, राग कैसा हो, कि उसका जो बीज रूप है उसका, फिर प्राण रूप है, मर्म रूप है, संन्यस्त रूप है, वैराग रूप है, है जी, चिंतन जब वो करता है किसी राग में क्या है, उसका जो स्वर है वाद का, वादी सबसे ज्यादा वाद कौन करता है, उसके साथ फिर संवाद कौन करता है, उसका अनुवाद में कौन जुड़ता है, फिर आदमी बीच में आके नौटंकी करे और विवाद कौन खड़ा करे है, एक चर्चा नहीं करे, ये नहीं तो ये कैसे हुआ, फिर कहें कि वर्जित क्या है कि जो बात नहीं करनी आज के लिए ये आज मजमून नहीं होगा, फिर कहीं कहीं वो भी घुसा देंगे जान करके, है जी, विवादी जो कहेगा वो ला देगा, यानी कि एक तहजीब बनी, और फिर तीख चोख लाग डांट स्वर संगत की, तीखा हो स्वर चोखा हो, लगाओ लाग का क्या सिलसिला है, बीज रूप और लगाओ जो लीन रूप है, बीज रूप है लाग, फिर डांट की, डांट की तान कैसे आएगी, और पर सारा कुछ स्वरों की संगत में हो, ये मैंने कहा कि मैं लड़ता हूं सबसे जो ये दावे करते हैं कि हमारे घराने में ये हमारे घर, मैंने कहा यार आप कहां से लेके आए पानी, उसी दरिया से लेके आए ना, उसके तो पैमाने बने हैं, कि आप कहते जी हम स्वर को वो बाकी क्या बेसुरा गाते रहे क्या, मतलब आप अपने बुजुर्ग की तारीफ करें कि हाँ यार मेरे बुजुर्ग ने स्वर को उपासना की, पर बाकी क्या सुर की उपासना नहीं की, कहीं चंद्रमा की उपासना कर रहे थे, जो राग गा रहा है अगर श्रुति लग रही है, सो ये मैं समझता हूं कि आपने जो बात कही कि घराने कम होने की, घराने का आइडिया जाने की बजाय और उत्पन्न हो रहे हैं, मेरे जी। जब मुझे मुझे नया नया पता लगा कि घराने तीन पीढ़ियां अगर हो जाए तो घराना कहलाते हैं, तो मेरे कजिन थे सरदार बलबीर सिंह कलसी, वो सरदार सोन सिंह जी के पद्मश्री अवार्डी के शिष्य थे जो उस्ताद फयाज खान साहब के, तो मेरी ख्याल जितना मैं सीखा मैं वो आगरे घराने का उनसे सीखा, क्योंकि बड़े भाई थे, तो उनके ये फलानी बंदिश क्या है, फलानी कैसी है, तो वो तानों का स्ट्रक्चर क्या है जी, वो मैं सिर्फ अगर ख्याल की मेरी अगर हुई तो उनसे कुछ मेरी थोड़ी बहुत हुई, तो मैंने कहा अपने दादा जी के पास आए, दादा भाइयों के पास, भाई अवतार सिंह गुरचरण सिंह के पास, कहें कि अपना कौन सा घराना है जी, कहें जी साडा कोई घराना नहीं, मैं कहा जी किताबों में लिखा है यूनिवर्सिटी के कि तीन परंपरा तीन पीढ़ियां चल जाए, शागिर्द हो या बच्चे हो तो अपना घराना कहला सकते हैं, तो हमारा तो इतना ठट्ठा टिब्बा कितना सारी दुनिया जानती थी, आज 47 के बाद लोग भूल गए भाई ज्वाला सिंह ठट्ठे टिब्बे वाले, मैंने कहा साडा, कहते नहीं बेटिया गुरु नानक का घराना, साडा कोई घराना नहीं, ये मैं मतलब जिक्र करना चाह रहा था कि जहां कस्बी लोग देखे उन्होंने नहीं कहा कि हम ये हैं, नहीं कभी नहीं, वो कह भी नहीं सकते थे ना, क्योंकि वो सच्चे लोग थे और वो ईश्वर भक्त थे, वो बहुत ही बिलीवर लोग थे, वो सुर के लिए पूजा करते थे, लड़ाई के लिए नहीं करते थे, कि हमारा बंदिश लोग, बड़े बड़े विद्वान जो है एक दूसरे के विद्या को अपने साथ समाते थे, लोगों से एक दूसरे से अपनी विद्या का ट्रांसफॉर्मेशन करते थे, तो ऐसे लोग अब नहीं होंगे, लेकिन आज की युवा पीढ़ी को थोड़ा सा ठहराव की जरूरत, और उन बातों को जो गुरु बोलते हैं उन बातों को जरा सा कान के जरिए सुनना न करके उसको श्रवण करें, सुनना और श्रवण करने में थोड़ा अंतर है, तो यही चाहेंगे कि युवा पीढ़ी में टैलेंट बहुत है, थोड़ी सी धैर्यता भी आ जाए, थोड़ा धीरज आ जाए, तो ये बहुत अच्छा संगीत को प्रेजत कर सकते हैं, और हम लोगों की जो ये बातें हैं अगर इसको थोड़ा सा भी वो श्रवण कर लें और अपने अंदर उतार लें तो हमारे ऊपर भी कृपा करेंगे और अपने ऊपर भी कृपा करेंगे। मैं बहुत बहुत शुक्रिया अदा करता हूँ, आपने मुझे मालूम है आपकी बिटिया रानी इंतजार कर रही होगी, मैं तो शरारत जी कर रहा है कि आपको छोड़ू ही ना, मैं भी उनसे पंगा लूं कि मुझे बुलाया नहीं खाने पे, आपको अकेले बुला लिया है। नहीं बातें कभी हम लोग जब दोनों भाई साथ होंगे और कभी समय रहेगा जी, जी। तो आपसे 5 घंटे भी बात करेंगे, उसमें और भी मजा रहेगा, विद्वान और बंदिशों की चर्चाएं होंगी, लेकिन अभी भी हमारे ख्याल से करीब 1.5 घंटा करीब हो रहा है अभी, मतलब 1 मिनट अभी कम है 1 मिनट कम है, तो बस 1 मिनट को भी हम लोग अपने हास्य रूपी चेहरे से उसको पूर्ण करें जी, जी। और बहुत अच्छा लगा, आपने ये बड़ा भारी कार्य किया है, ये बहुत बड़ा एक आर्काइव बना रहे हैं आप, और हमारी बड़ी इल्तजा है आपसे कि इस चीज को गवर्नमेंट ऑफ इंडिया तक आनी ही चाहिए,
और उनको पता चलना चाहिए कि कैसे किस चीज को प्रिजर्व किया जाता है। और एक आज आपके माध्यम से हम और लोगों से यही कहना चाहेंगे, गवर्नमेंट ऑफ इंडिया तक ये भी बात पहुंचानी चाहिए कि आज जो कलाकार हैं उनके विषय में थोड़ा सा सोचना चाहिए लोगों को। आज हम लोग मतलब ऐसी स्थिति आ जाएगी कि FDD जो 2-4-10 FDD है वो तोड़ के खाएंगे, कैसे जिंदा रहेगा कलाकार। और जो रोजमर्रा काम करके खाने कमाने वाला कलाकार, कंपनिंग आर्टिस्ट, उनके लिए थोड़ा सा कुछ ऐसा प्रोत्साहन के रूप में, हमारे कलाकार जगत में न तो कोई इंश्योरेंस की सुविधा है गवर्नमेंट ऑफ इंडिया के पास, न कोई ऐसी स्कॉलरशिप की व्यवस्था है, तो उन सब चीजों पे गवर्नमेंट ऑफ इंडिया को सोचना चाहिए, स्टेट ऑफ इंडिया को सोचना चाहिए, जो जिस स्टेट को आप बिलोंग करते हैं या हम बिलोंग कर रहे हैं, वहां के चीफ मिनिस्टर्स को सोचना चाहिए कि भाई कलाकार नाम का भी एक जाति रहता है, उनके लिए भी हमें चिंता होनी चाहिए, उनके लिए भी हमको कुछ सोचना चाहिए। तो आपके माध्यम से ये बात अगर वहां तक पहुंचती है तो बड़ी अच्छी बात होगी। और बहुत अच्छा लगा, आपके सभी दर्शकों को हमारा नमस्कार प्रणाम। नहीं नहीं, बहुत ये आपने जो बहुत अहम बात की है आपने, क्योंकि ये सरकार को सोचना होगा कि कुछ जो बड़े कलाकार हैं या जिनका आर्थिक अवस्था जिनकी मकबूल है या जो हाफिज हैं, मतलब एक तरह से हिफाजत में हैं, उनको परमात्मा की कृपा से उनके प्रोग्राम्स होते रहे हैं, पर जो छोटा आर्टिस्ट है सबसे ज़्यादा, जैसे मुझे बाबा बुड्ढा जी की बात याद आ रही, जब वो बहुत छोटे थे तो गुरु नानक देव जी बाल अवस्था में जंगल में बैठे तो आ रहे हैं तो कह रहे हैं कि तू उदास क्यों बैठा है, कहने के सब मुझे कहते हैं कि बुड्ढा बुड्ढा तेरा नाव की, कहते मेरा नाव बुड्ढा, कहते तू तो इतना छोटा है तेरा बुड्ढा कैसे रखता है, कहें कि मेरे सारे कहते तू बुढ़िया वाली गल्ला करता है, तो कहें कि अच्छा क्या तू बुढ़िया वाली बात कर रहा है, तो क्या फिक्र क्या ये लकड़ियों को क्या देख रहा है, कह रहे जी मैं अपनी माता से पूछ रहा हूँ कि मौत से मैं डरता हूँ अब, कहें क्यों, कि जो कहने जब आग जलती है माता जब खाना बनाती है तो बड़ी लकड़ियां बाद में जलती हैं छोटी लकड़ियां पहले जल जाती, तो मैं तो बहुत छोटा हूं, सो जो है मौत है मुझे पहले आ जाएगी, बड़ों को बाद में आएगी। ये वार्ता से बाबा बुड्ढा जी कितनी बड़ी हस्ती हुई हैं, ये पहली वार्ता है। सो मैं अगर उसी को अगर बोरो कर सकूं, उस कहानी को, साखी को, कि जो छोटा आर्टिस्ट है सबसे पहले उसके ऊपर कहर हो रहा है, और आज भी कितने विद्वान विद्या से भरपूर जो छोटे आर्टिस्ट हैं, छोटे सिर्फ एक तकदीर कह लें या अन्याय कह लें फितरत का या सोसाइटी का, कि वो मजदूरी करने पे मजबूर हैं, चाहे वो रागी हैं या दूसरे आर्टिस्ट हैं। तो हम लोग पर शायद, अब मैं देखिए ये पब्लिकेशन कर रहा हूँ, प्रोडक्शन मुझे 20 से 21 घंटे लगते हैं, मैं कर पा रहा हूँ कर रहा हूँ, लेकिन मैं कितनों को जानता हूँ जिनकी हालत बहुत नाजुक है, और मैं भी हाँ, और ये आपने जो बात कही मुझे आस है कि जो ब्यूरोक्रेट्स हैं या जो सियासतदान हैं जो इस सीरीज को जो फॉलो करते हैं, और आपकी क्योंकि बात हुई है, वो मुझे लगता है कि मैं तो छोटा कीड़ी हूँ, मेरी तो आवाज़ भी नहीं है, पर आपकी खास करके आवाज़ जो पूरे देश के जो कलाकार जो बिरादरी है, चाहे वो संगीत से जुड़ी है, चाहे वो सूत बनाती है, धागा कत्ती है, या बुनती है, या कोई कोई पॉटरी करता है, स्कल्पचर करता है, कोई पेंटिंग करता है, उन सब के बारे में माई बाप बने सरकार, कि हमारी संस्कृति जो है, हमारी सभ्यता है, उनके कर्तव्य, उनके कौतक के कारण हमारी पहचान है, सिर्फ एक इंडस्ट्री और बिजनेस के तौर पे पहचान नहीं होती, हमारी जो सूक्ष्म और अबोध विरासत है उसके कारण है। जी, आर्ट एंड कल्चर है, तो बहुत अच्छा लगा भाई साहब। और तो फिर हम लोग जाते जाते हुजूर, जाते जाते कोई कुछ तो गुनगुना दें, तो हम भी जो कहें कि हमारा भी रांझा राजी रहे, कुछ ध्यान में आए तो कुछ, कोई ऐसी चीज, मैं कुछ गुनगुनाऊंगा तो फिर आप भी गुनगुनाएंगे। नहीं, तो मैंने समय मेरी प्रॉमिस, मैंने गुनगुनाऊंगा। आई नो अक्सर हमारी ऐसी होती है कि आप सुनाएं, मैं सुनाता हूं, फिर आप सुनाते हैं, वो नहीं होगा। अलविदा के तौर पे, अलविदा के तौर पे कुछ बनारस में साहित्य पे बहुत ध्यान दिया गया,
तो हमारे गुरु जी की एक रचना ऐसे ही याद आ रही है, चूंकि गर्मी बहुत है तो वो क्या बोलते हैं, बादर की धमक सुनी जब से कानन, तब से जियरा एक छिन नहीं धरत गीत। तो ऐसे ऐसे साहित्यिक रचनाओं को हम लोग नेक्स्ट मीटिंग में जब बैठेंगे तो आपको सस्वर गा के सुनाएंगे। बहुत सारी ऐसी रचनाएं हैं जो कि बड़ा अद्भुत अमृतम है, जल्दी सुनने को नहीं मिलता है, क्योंकि साहित्य के साथ साथ उसको जीने का जो तरीका उन्होंने बताया। अब लोग जो हैं काव्य सीख लेते हैं, कविता सीख लेते हैं, लेकिन उसको कहानी के तौर पे बोलते हैं। तो कविता जिस छंद की कविता हो, वीर रस की कविता है तो वीर रस में ही पढ़ा जाए उसको, अगर श्रृंगार में पढ़ेंगे तो उसमें वो भाव नहीं पैदा। तो इन सब विषयों पे हम लोग नेक्स्ट मीटिंग में जरूर कृपा करें, जरूर करें। हाँ, और बड़ा जैसे वीर रस की आपने बात की, जैसे भैरों हैं, अब कहते हैं जी भैरों वीरस होना चाहिए, अब लेकिन वो भैरों जो है, जो सूरमा है, वो समाधि भी तो लगाता है ना, वो जप भी तो करता है। हर रस जो है ना वो शब्दों से रस का निर्माण होता है। बिल्कुल, और इस विषय में निश्चित रूप से हम लोग आगे मिलेंगे। परमात्मा कृपा करे। हाँ, थैंक यू सो मच। और ध्यान रखिएगा, क्योंकि मुझे पता है कि आपकी गली में भी, और हमारी मैं चाहूंगा आपको बताऊं, और पब्लिक किया है अपने पद्मश्री अवार्डी गीता चंद्रन ने फेसबुक पे लिखा है, उनको COVID-19 हुआ है, और उन्होंने कहा है कि मैं छुपाऊंगी नहीं, मैं ये जो स्टिग्मा है, ये जो जिसको हो जाता है उसके खिलाफ जो एक तरह से भड़कते हैं लोग, वो कह रहे हैं नहीं, इसके खिलाफ हमें लड़ना होगा और ये फैलेगा। और उन्होंने कल आज ही सुबह ऐलान किया है, उनका नेगेटिव टेस्ट हुआ, पॉजिटिव आया। मैं चाहूँगा कि हम सब उनके लिए प्रार्थना करें। हमारे देश की बड़ी नृत्यिका हैं गीता चंद्रन जी। जी, और सभी हमारे देश के जितने भी प्राणी जन हैं वो स्वस्थ रहें, ईश्वर से यही कामना है, और इस विकट परिस्थिति से हम लोग जल्दी निकलें, और ताकि हम प्रोग्राम में भी मिलें, आपस में मिलते जुलते रहें, आपस में एक दूसरे के घर आते जाते रहें। तो ईश्वर सबको स्वस्थ रखे, और अपना ध्यान आपको स्वयं रखना है। इन बातों के साथ मैं विदा लेता हूं भाई साहब। नमस्कार, थैंक यू सो मच। नमस्कार, गुड नाइट। सच कुल रहा जी। सो फ्रेंड्स, दिस इज माय कन्वर्सेशन विद पंडित राजन मिश्रा एंड पंडित साजन मिश्रा, एंड आई होप यू एंजॉयड इट, and I can see that there are plenty of comments, and I have not kept up because I was just busy conversing with them. My gratitude to all of you who have joined in, and I will see you tomorrow. I will now be readying myself to teach. I think in 1.5 hours I'll be teaching my online class, but tomorrow I have we have Vidushi Saraswati Rajagopalan will be joining tomorrow at here is the poster. We'll be sitting together in conversation at 5 p.m. Tomorrow, which is Monday, and I hope you will mark your calendar, and we will be able to meet up tomorrow. So dosto, mainu aas hai ki tuhanu aanand aaya hoega, tusi bahut kuch tuhanu milya hoega is vaarta chon. पंडित राजन मिश्रा, पंडित साजन मिश्रा होना नाल जड़ी मेरी मुलाकात हुई, और कल दी जड़ी हैगी 15 जून सोमवार नू मेरी वार्ता जारी रहेगी विदुषी सरस्वती राजा गोपालन, जो कि सरस्वती वीणा वादक हन गे वतन दे वड्डे वादक हन गे, ऑल इंडिया रेडियो रहे ने, ते नोएडा तो मेरे नाल कल ज्वाइन करनगे 5 बजे शामी। एंड आई विल सी यू टुमोरो फ्रेंड्स। शुभरात्रि तुहानू सारिआं नू, खुदा हाफिज़, नमस्कार। A very good night. Vaheguru Ji Ka Khalsa, Vaheguru Ji Ki Fateh, Sat Kartar. Until tomorrow, be good.